Okay, shall we start? Yes, sir. We are about to go live on Facebook. Okay. Assalamu alaikum, everyone. My name is Khubayb Samdani, and I am the president of VFAT RMU. And we have Dr. Asif Maqsood as the other host. So VFAT RMU, in collaboration with Gravelian Community Awareness Program and Shifa for You, is organizing a three-day webinar series to commemorate World Hepatitis Day. Can you all hear me? Yes, yes. World Hepatitis Day is one of the 12 official public health campaigns marked by the World Health Organization. It is observed on July 28th each year to raise awareness of the global burden of viral hepatitis and to influence real change. World Hepatitis Day presents the opportunity to step up national and international efforts on hepatitis, encourage actions, and highlight the need for greater global response. The theme for World Hepatitis Day 2021 is Hepatitis Can't Wait. I would like Dr. Asif to introduce our esteemed guest. Thank you, Khubayb, for giving me the honor to having the collaboration with VFAT and to help the society to understand the different diseases and the modalities. Aur unko diseases ko samajhne ke liye, bimari ko samajhne ke liye ke unke khilaf kaise iqdamat utha sakte hain. We are honored to have with us Dr. Tayyib Said Akhtar. Sir is Platoon Chief of Volunteer Force Against Hepatitis Transmission. And sir is hepatologist, internal medicine specialist at Advanced in Center of Liver Disease. Digestive diseases, and he is as well the chief medical officer for Shifa for You. So sir se janenge ke hepatitis ke bare mein kya alamat hoti hain, kaisa hai, aur ye kaise insaan ki zindagi ko ajeeran bana deta hai, aur iske kaun kaun se awamal hain, kaise hum isse bach sakte hain. Ji sir, hepatitis ke bare mein kuch hame mufeed malumat janne ke liye sir अपना मुफीद इल्म शामिल कीजिएगा सर. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर आसिफ. लेट मी शेयर माय स्लाइड्स फर्स्ट. ओके, सो थैंक यू फॉर द फॉर सच ऑनर्ड इंट्रोडक्शन. My name is Dr. Tayyib, and I am basically serving at the Center for Liver and Digestive Diseases, Holy Family Hospital, which is actually one of the state-of-the-art center at a public sector hospital, which is serving for last, I think, so more than 10 years, and serving not only for the liver diseases, but also for the other gastric modalities. And apart from that, as you know, now it's a digital world, and if we want to raise the healthcare modalities and the quality of healthcare modalities, we have to digitalize as well. So Shifa for You is my second main introduction. And I am the chief medical officer over there, and it is the leading digital health organization in Pakistan. So we are collaborating with VFAT, and also with Dr. Asif, who is actually working very hard to raise awareness in the community, and so is our motto.
In fact, when we celebrate World Hepatitis Day, this is the motivation behind the celebration, specifically to motivate the whole community around the globe to eliminate hepatitis from the whole world. So why it's important? Because if we talk about specifically hepatitis B and C, which are actually thought to be the leading causes affecting the liver, if you just look at the data, you know, 257 million people are affecting the liver with hepatitis because of hepatitis B. That's about 3.5%. It's quite a huge number. And 71 million people are being affected because of hepatitis C, 1% around the globe. So it's a huge population just being affected because of hepatitis B and C alone. And just imagine now hepatitis C, which is a curable disease because a lot of scientific effort has been put in. And imagining having a cure for an illness that affects about 70 million people. So that's possible now. So a disease which is thought to be a killer of about 1.34 million people per year, you can save those lives. Similarly, hepatitis B, although cure is a bit away from imagination, but vaccination is there. So by vaccination, you can prevent about 800,000 lives per year. So it's a huge number. So actually, people gathered and they said that stop imagination and there is no need to imagine, we can do it. And in 2016, the World Health Organization, they gathered the countries around the globe in 194 countries. They sat together with the motto that we should eliminate hepatitis from the face of the world by 2030. And the idea was that if the countries meet a set of prevention and treatment targets, annual deaths will drop by 65% and 10 million lives will be saved by 2030. So actually they are thinking about humanity, nothing else. So this is actually our motto as well. So they set some targets and a race started. They started working on different targets like hepatitis B, childhood vaccination, mother to child transmission, blood safety, injection safety, harm reduction, you know, hepatitis B and C diagnosis and their treatment. Few goals have been achieved well, few are on the way, few are, you know, a bit like too early to say about them. So, but the target was to achieve all those goals by 2030. There are a lot of barriers on the way. Those barriers were identified like the affordability issues, the price of the medications, the availability of the facilities, the resources, the lack of awareness, the stigma, the lack of national and international funding, the low level of national plans. So all those barriers were highlighted and all those countries who have gathered, they started the journey. While moving ahead, different specialities and different parts of the society, they gathered hand in hand and so just like that, people gathered and started moving forward, and you know, a journey began. In 2018, a new slogan came ahead, because soon we realized
when we started testing that actually there are a lot of hidden population around us who don't even know that they are hepatitis B and C positive. And when the data started coming ahead, we came to know that it was a shocking data that 9 out of 10 people living with viral hepatitis were even unaware that they are infected with these diseases. And more than 290 million people across the globe were actually unaware. So a new slogan came up, like find the missing millions, because only 20% of Hep C patients were aware of the disease, making about 57 million undiagnosed, and only 9% of hepatitis B were aware of the disease, making about 237 million undiagnosed. So technically, we have to increase the testing and we have to find those missing millions. But, you know, the efforts were on the way that by the end of 2019, the world was struck by COVID. And actually, this was the time when by 2020, all the efforts were, you know, affected in all the different fields of life, including the efforts for elimination of hepatitis. So now in 2021, we have a new slogan, and this is that hepatitis can't wait. You know, the efforts have been slowed down, but the hepatitis, it can't wait. So now, as Dr. Asif has asked me to emphasize on the role of specialized healthcare in health promotion and education regarding hepatitis, so I would be saying that actually there should be 5 steps that we should be focusing on, or otherwise hepatitis won't wait. And those 5 steps I would be highlighting, and I would be encouraging my buddies and my fellows and my students who are listening to me. The first thing will be, and first thing which we are doing, which we were doing, and which I like my fellows to keep on doing, is educate your peers. We as an institution, we are doing it, we're doing research on that. We should continue it, we should keep on educating. You know, we are authors of National Consensus Guidelines on Hepatitis C as well. We are authors of world, you know, cascades, WGO cascades on hepatitis C as well. These are on national guidelines. We should continue doing these research work, these educational work. We should continue doing the education of our fellows, of our, you know, our colleagues. And this is the very first and the foremost duty of the specialized healthcare system if we really want to eliminate hepatitis. The second thing is to raise awareness. This is what we are here for. This is the first webinar. This is one such effort. We have to continue these efforts. This should not stop. This should not be only related with the 28th July. This should not only be related with the World Hepatitis Day. The effort should keep on moving to raise awareness. We should continue these efforts within our society. Each of us should keep on doing this awareness job, because like you are sitting in, you know, with your buddies, within your family, in a shop, you know, while going to for a haircut, you are attending a barber shop. You can spread the word of wisdom over there. So this is your second duty. The third one is facilitate collaboration. You know, when Khubab contacted me, I requested Dr. Asif. I facilitated
for the collaboration with Shifa for you, and we requested, like, we are in hand in hand with Infection Prevention and Control Foundation. So this is all about collaboration. So more and more collaborations, more and more facilitation, and more and more. This is just like a chain, you know. The chain will gonna extend, and the more strong we are, and the more effective we will be. So this is the third point that will be effective. The fourth, we all are vocal ambassadors. Like, keep on spreading your voice, whichever channel you get, be it a social medium, be it an electronic medium, be it your mobile, it's a print medium, you are at a cafe, wherever you are a vocal ambassador. So keep on spreading this message. So it's a duty of each and every one of you to spread this message. And not last but not the least, you have to be a role model. We at Rawalpindi Medical University, being a specialized healthcare facility, have took the initiative under the leadership of our Vice Chancellor, worthy Professor Muhammad Umar, and we set a role model. Jisse kehte na barish ka pehla katra, and we launched this model with the name of Hepatitis Free Rawalpindi City Initiative. Because if we want to achieve this goal of eliminate hepatitis by 2030, then you have to eliminate hepatitis from Pakistan as well. And if you want to eliminate from Pakistan, you have to eliminate hepatitis from each and every city of Pakistan. So you have to eliminate hepatitis from each and every city, then you have to eliminate from Rawalpindi as well. So we are being a part of Rawalpindi, and we being a part of Rawalpindi Medical University, and being a part of this university, we have to take initiative. We have to be a role model. So it was the vision of Professor Muhammad Umar, and we being a part of his team, we took this initiative and we started this project. And I can proudly say that when we started this model, and we divided the whole Rawalpindi into different union councils, and we started screening the whole Rawalpindi union council wise, and we started our plan from union council one. And you know who were our first line defense, our first line warriors? They were the champions of the VFAT, the volunteer force against hepatitis transmission. Those volunteers force tigers who were actually at your seniors, like 1 year or 2 year seniors at that time, and I'm very proudly I can say that. They were part of my team at that time, and we screened Union Council One at that time. And this is the data of those camps, and this is the real data. Like I have shown the data in the previous slide, that with international data, but this is the real data of Union Council One. And we picked up those missing millions, and we among them, I can tell you the Union Council One data, like 4.3% hepatitis C patient and B patients, we have really picked those out of those union councils who were unaware of their disease. And with the help of you guys, we were able to do that. And thanks to you people. And then unfortunately, we were stuck with COVID. So our efforts were definitely, they were slowed down, but we will inshallah resume them with your efforts, with your help. We will resume them, and we will inshallah ta'ala, be the role model, and people will follow us, and ultimately we'll be able to eliminate hepatitis from Pakistan, like the other
people are doing it from the rest of the world. Otherwise, if we'll not play our role, then I am afraid that the same story we're going to repeat, like the story of polio. Like, the world has eradicated polio from everywhere except one or two countries, and unfortunately I'm very, very hurtfully I say that from those two countries, one is Pakistan, another one is Afghanistan. And I don't want to say like in 2030 we should not be one of the country who should be saying that Pakistan is one of the country who is unable to eliminate hepatitis from the face of the world. So we have to play our role, and inshallah, we can do it. So thank you very much for your patient listening. And I am here to answer if any question you want to ask. Thank you very much. Bahut bahut shukriya sir, aapne itne insightful presentation di hai. Aur I would agree कि ये बिल्कुल चेन की तरह है, और हम उस चेन के सब, हम सब स्टूडेंट्स, हम सब डॉक्टर्स, हम सब फिजिशियंस उस चेन की कड़ी हैं, और हम उस अगर चेन को आगे बढ़ाते जाएंगे तो ये बढ़ती जाएगी, और इंशाल्लाह हमारा जो गोल है WHO का 2030 तक के 90% जो है हमने लोगों की स्क्रीनिंग करनी है और डायग्नोज करना है, इंशाल्लाह होपफुली इट विल बी अचीव. Thank you so much, Dr. Tayyab Sedakar. It's a wonderful presentation, and definitely हमें बहुत सारे directions पे काम करना है. हमें अवामी सतह पे काम करना है, UC के level पे काम करना है, medical student के level पे काम करना है, and that's how जो collaborations हैं different level की, और इसी तरीके से हम जो एक word है उसको फैलाएंगे, उसको हम कोने कोने तक सारी अवाम तक पहुँचाएंगे, और तभी ही ये मुमकिन है कि जब हमारी कोलैबोरेशन स्ट्रेंथन होगी, जब हम बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस को इस का हिस्सा बनाएंगे, और बहुत सारे ऐसे जो रहनुमा उसूल हैं उनको वज़ा करेंगे ताकि हमारी डायरेक्शन क्लियर हो, और आप जैसे सीनियर्स जो हमें बहुत सपोर्ट करते हैं, और इवन आई विल मेंशन प्रोफेसर उमर के जिनका VN और जिनकी जो एक लीडरशिप है, और फिर आप का होना उस सतह पे, तो ये हमारे लिए बाइस के फख्र है. हम बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड हैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू. हम ऑडियंस को बताते चलें कि ये 3 सीरीज वेबिनार है जो, और आज का जो वेबिनार है, basically it is brought exclusively to educate and raise awareness about hepatitis infection, which is a leading cause of death worldwide. And as sir has already told us about it, that hepatitis is an inflammation of the liver, and it is also recognized as an occupational hazard for healthcare workers, including medical students. So it is very important ke hum apne medical students ko hepatitis ke bare mein awareness phailaye. Aur तो आज हमने बात करनी थी कि हाउ टू स्टे प्रोटेक्टेड अगेंस्ट हेपेटाइटिस, द रोल ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स एंड टीचर्स इन पब्लिक हेल्थ इन फॉर द प्रमोशन ऑफ हेपेटाइटिस एजुकेशन, एंड एज वेल एज द नीड फॉर अडॉप्टिंग हेल्थ सीकिंग बिहेवियर्स फॉर द एलिमिनेशन ऑफ द डिसीज. तो वी विल बी जॉइंड बाई अदर स्पीकर शॉर्टली, और हम अपनी ऑडियंस से पूछना चाहेंगे. राइट नाउ वी हैव अबाउट 28 पार्टिसिपेंट्स इन द जूम कॉल, और हमने फेसबुक पे लाइव भी है राइट नाउ. तो वी वुड लाइक टू पार्टिसिपेंट्स टू अनम्यूट देयर माइक एंड आस्क द क्वेश्चन इफ यू हैव. यस यस, दैट्स व्हाट आई एम जस्ट ड्रैगिंग योर अटेंशन. मैं बस यही पूछने लगा था कि ऑडियंस में से किसी को अगर कुछ सवाल है डॉक्टर तैयब की प्रेजेंटेशन के हवाले से, या कुछ ऐसा सवाल जो कि वो पूछना चाहते हैं, तो अपने कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हैं, या कुछ ऐसा सवाल जो अनएड्रेस्ड रह गया हो, तो प्लीज. डॉक्टर एहसान अली हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं, तो हम ये 3 मिनट्स क्वेश्चन आंसर सेशन है, उसके बाद सर एहसान गनी की प्रेजेंटेशन की तरफ जाएंगे. जी बताइएगा. Assalamu alaikum sir. So yeah, thank you very much for your time. It was a very very good and very informative presentation. Sir, main sirf ye puchna cha rahi thi, aapne bhi jaise covid se related baat ki ki covid ki wajah se hamara kaam kafi zyada slow down ho gaya hai. To sir ab jaise fourth wave bhi aa rahi hai, aur
इसी तरह हम अभी नहीं कह सकते कि अगले एक साल तक भी हालात में बेहतर होंगे कि हम इस तरह से चीजें जो है वो कर सकते हैं. तो सर उसके लिए फिर कोई अल्टरनेटिव हमारे पास होना चाहिए डेफिनेटली, कि हम स्मॉलर स्केल पे ये चीज ले जाएं या कंटिन्यूसली कुछ ना कुछ काम इसके ऊपर करते रहें, क्योंकि इस तरह तो अगर इट्स गोइंग टू टेक वन होल ईयर फॉर कोविड टू यू नो डिक्रीज इट्स फ्रीक्वेंसी एंड इंटेंसिटी, तो उसके अंदर फिर सर अब हम ऑलरेडी एक साल वेस्ट कर चुके हैं, अब एक और साल इसके अंदर वेस्ट होना तो नहीं चाहिए. तो सर उसके लिए फिर हम क्या स्ट्रेटजी उसमें प्लान कर सकते हैं कि हम कोविड के टाइम्स में अपना काम कंटिन्यू रख सकें. जी थैंक यू वेरी मच शीना. इट्स अ वेरी रेलिवेंट क्वेश्चन. और एक्चुअली दिस इज व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट इज एक्चुअली द सेम थिंग व्हिच इज द करंट थीम ऑफ the World Hepatitis Day. Like this is what they are saying actually, कि hepatitis can't wait. तो यही वो भी कह रहे हैं कि actually COVID है, ये इस तरह की issues, ये चीजें आती रहेंगी. So hepatitis can't wait. It won't wait. So we have to make strategies accordingly. Even जब इस तरह की कोई चीजें आती हैं और अभी भी जब आई, सो हम अकॉर्डिंगली अपनी गाइडलाइंस मॉडिफाई कर लेते हैं. और हमने ऐसा किया भी. ड्यूरिंग वी मॉडिफाइड आवर स्ट्रेटजी अ बिट. हम अपने हेपेटाइटिस के पेशेंट्स को देख भी रहे थे, हम अपने हेपेटाइटिस के पेशेंट्स को फैसिलिटेट भी कर रहे थे, हम अपने हेपेटाइटिस के पेशेंट्स को ट्रीट भी कर रहे थे, यहाँ तक कि उनकी एंडोस्कोपीज, उनकी कॉम्प्लिकेशंस को एड्रेस करना, उनकी कॉम्प्लिकेशंस को मैनेज करना, ये सब चीज़ें हो रही थी. सो ऐसा नहीं है कि हमने कोविड की वजह से उनको छोड़ दिया या उनको बिल्कुल धना छोड़ दिया. सो वी वर डूइंग इट. हाँ, थोड़ा सा अफेक्ट ज़रूर हुआ होगा, ये मैं नहीं कहता, लेकिन प्रायोरिटाइजेशन जो है उसमें थोड़ा सा आप कह लें कि इश्यूज आए. लेकिन अब क्योंकि अगर आप देखें तो बहुत से ममालिक में तो वैक्सीनेशंस के बाद हालात बहुत अच्छे हो गए हैं. दे हैव लाइक अगेन दे आर नाउ अगेन वर्किंग ऑन अ वेरी नॉर्मल वे और बहुत बहुत उनकी उनकी लाइफस्टाइल अब बड़ा नॉर्मलाइज होना शुरू हो गया है. तो मेरे ख्याल में इट्स अ वेरी पॉजिटिव ट्रेंड वर्ल्ड वाइड. हमें भी अब यही चाहिए कि हमें अपनी चीज़ों को जो है जल्दी जल्दी अपनी वैक्सीनेशन के ऊपर तवज्जो दे के जो जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्क ना हो वहाँ पे जितना हम हेल्प आउट कर सकें पेशेंट्स को हमें हेल्प आउट करना चाहिए. इशू वहीं पे आता है जब आपको कम्युनिटी के अंदर पेनिट्रेट करना होता है, वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क बढ़ता है. तो वो डेफिनेटली थोड़ा सा जो वहाँ पे प्रॉब्लम आएगा जहाँ पे आपको टू फाइंड द मिसिंग मिलियंस वाली इशू होगा, तो वो तभी बेहतर हो सकेगा जितने जल्दी हम अपनी कम्युनिटी को वैक्सीनेट कर लेंगे. सो कोविड के पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज़ अगेन अ मैसेज फॉर द कम्युनिटी एंड अगेन अ वर्ड ऑफ विजडम टू जनरेट अवेयरनेस फॉर आर कम्युनिटी कि हम एज अ नेशन जितनी जल्दी अपनी नेशन को वैक्सीनेट कर लेंगे उतनी जल्दी हम इन चीज़ों को भी ओवरकम जल्दी कर सकेंगे और नॉर्मलाइजेशन की तरफ जल्दी आ जाएंगे. जी सर, बहुत शुक्रिया आपके सवाल. एंड हम डॉक्टर तैयब सईद साहब का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए कुछ वक्त स्पेयर किया और अपने क्लिनिक के टाइम में से उन्होंने वक्त निकाला.
तो सर बहुत शुक्रिया आपका. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया. और इंशाल्लाह हम इस हद से ये आपको इजाजत दे रहे हैं कि इंशाल्लाह ये जो हेपेटाइटिस के हवाले से प्रोग्राम है, फाइंड द मिलियन एंड एलिमिनेट द हेपेटाइटिस, इसके हवाले से मजीद हम मुस्तहकम इकदाम करेंगे और इस वबाई मर से पाकिस्तान को जल्द अज जल्द जो है वो छुटकारा दिलाएंगे इंशाल्लाह. सर एक सवाल है हमें लिख के भेजा गया है, मैं वो पूछ जी मैं पूछने जी मैंने देखा है क्वेश्चन. बेसिकली ये कामरान राशिद का क्वेश्चन है एंड ही इज सेइंग के कैन यू एक्सप्लेन दिस मॉडल. मैं ब्रीफली एक्सप्लेन कर देता हूँ. वैसे तो इसकी एक पूरी बुकलेट है कामरान, इफ यू कैन विजिट मी एट द लिवर सेंटर तो मैं आपको बुकलेट भी दे दूंगा हेपेटाइटिस पी रावलपिंडी की, पूरी बुकलेट है. ब्रीफली ये कि हमारा प्लान ये था कि हमने पूरे पिंडी को यूनियन काउंसिल वाइज डिवाइड करके, तो हम हर यूनियन काउंसिल को पर्सनली हमारी टीम्स विजिट करी थी. वहाँ पे कैंप्स लगा रहे थे हम, स्क्रीनिंग कैंप्स, और हम डोर टू डोर उन लोगों को विजिट करके, डोर टू डोर से मुराद ये था कि हम एक ख़ास एरिया पे जाके कैंप लगाते थे जहाँ पे फिर वहाँ के लोकल अथॉरिटीज से हमारी कोलैबोरेशन हुई होती थी. जैसे कि स्कूल में वो हमारे पहले से वहाँ पे ऐलानात हुए होते थे कि इस दिन कैंप लगेगा और वहाँ के लोग मोबिलाइज हुए होते थे, वहाँ की टीम्स इन्वॉल्व हुई होती थी और वो सुबह से लेके शाम तक हमारी टीम वहाँ मौजूद होती थी और वहाँ पे डोर टू डोर वहाँ से लोगों को निकाल के लाया जाता था और वो इनक्रेज किया होता था पहले से. और फिर उन सबको फैमिलीज को हम स्क्रीन करते थे हेपेटाइटिस बी और सी के लिए, और उनमें से जिन जिन का पॉजिटिव आता था बी या सी, उनको फिर हम फ्री पीसीआर फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे थे हॉस्पिटल में. उनमें से जिनका पीसीआर पॉजिटिव आ रहा था उनको हम फिर फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट हॉस्पिटल यानी होली फैमिली में या जो भी बीबीएच हो गया या डीएचक्यू जो उनको पास पड़ा था वहाँ पे उनको हम ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर रहे थे. तो ये हमारा एक जो है, मैंने एक अपनी फ्लो शीट भी छोटी सी दिखाई थी उसके ऊपर प्रेजेंटेशन में, इसका एक पूरा डिटेल्ड मॉडल है और इसमें हमने बजटिंग कैसे जनरेट की, इसमें हमने कैसे सोसाइटी को मोबिलाइज किया, ये सारी डिटेल्स मौजूद हैं उस जो बुकलेट है. वो कभी आप अगर विजिट करेंगे मेरे पास तो आई विल शेयर दैट विद यू. लेकिन ब्रीफली ये उसका मॉडल है कामरा. इसमें डेफिनेटली गवर्नमेंट को भी इन्वॉल्व किया गया, इसमें एनजीओस को भी इन्वॉल्व किया गया, इसमें जो है हमने और स्टेक होल्डर्स भी हैं जैसे कुछ मुखय्यर हजरात, उनको भी इन्वॉल्व किया गया. तो बहुत सी स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्व करके ये पूरा एक प्रोजेक्ट बनाया गया. ठीक है, थैंक यू सर. थैंक यू सो मच फॉर योर वैल्यूएबल टाइम. व्यूअर्स, हम अब प्रोग्राम को नेक्स्ट सेशन की तरफ बढ़ाते हुए मैं यहाँ पे ये जिक्र कर दूँ कि जैसे कि आपने सुना सर तैयब को कि जो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर है उसका और टीचिंग हॉस्पिटल्स का और जो यूनिवर्सिटीज हैं जो एकेडमिशिया है उसका एक अपना रोल है और एक खास लेवल पे वो अपना रोल प्ले करता है. इसके साथ साथ जो ग्राउंड लेवल के ऊपर ये जो एक हमारे बाकी अदारे हैं, अलाइड अदारे हैं, उसमें जैसे कि हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर प्राइमरी एंड सेकेंडरी का रोल बहुत बहुत अहमियत का हामिल है, जो कि किसी भी तालका के अंदर, किसी भी कस्बा के अंदर, किसी यूनियन काउंसिल में और तहसीलों के अंदर यानी बुनियादी सेहत के मराकज़ होते हैं वो अपना रोल प्ले करते हैं और मुख्तलिफ जो बीमारियां हैं उनके खिलाफ अवाम को बुनियादी सेहत फराहम करते हैं. इसी सिलसिला के हम जानने के लिए कि क्या ऐसी हेल्थ एजुकेशन और प्रमोशन की एक्टिविटीज़ हैं जो कि हमारे रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर फराहम की जाती हैं, और उनको जानने के लिए मैं बहुत मशहूर हूँ डॉक्टर एहसान गनी का जो कि डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी रावलपिंडी में. थैंक यू सो मच सर, आपने अपना बहुत कीमती टाइम से हमें अपना ये वक्त दिया. डेफिनेटली आपने एक मीटिंग के लिए जाना था तो मैं बहुत मशहूर हूँ आपका कि आपने इस प्रोग्राम में शिरकत की. डॉक्टर एहसान गनी,
Dr. Saab, can you hear us? Thank you very much, Dr. Asif, for your kind words. और respected colleagues, आपको मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस वेबिनार में आपने मुझे भी इसमें मौका दिया शिरकत का. डॉक्टर तैयब ने बड़ी मुफस्सिल और बड़ी मतलब डिटेल में आपको सारी चीज़ें डिस्कस की, लेकिन मैं इस पॉइंट पे आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जिस तरह के क्लिनिकल साइड जो हमारी स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर है वो इन्फेक्शियस डिजीज़ की ट्रीटमेंट में और प्रिवेंशन में मुतहरक है, इसी तरह हमारा जो प्राइमरी सेकेंडरी का जो डिपार्टमेंट है वो इक्वली ही इस इन्फेक्शन कंट्रोल के जितने भी डिजीज़ हैं कम्युनिकेबल डिजीज़ उनके लिए मुतहरक है. अब मैं आपको थोड़ा सा अपना हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम के बारे में और बाकी इन्फेक्शियस डिजीज़ के कंट्रोल के बारे में आपको अपडेट करना चाह रहा हूँ, क्योंकि आम तौर पर जो अमूमी एक तासुर पाया जाता है कि प्राइमरी सेकेंडरी में जो लोग बैठे हुए हैं वो बेसिकली बीएचयू पे बैठते हैं और 8 घंटे की ड्यूटी करके चले जाते हैं वापस, जबकि ऐसा है नहीं. हमारा जो जो हमारे यूनियन काउंसिल के ऊपर जो लेवल के ऊपर जो स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, जो रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं या सेकेंडरी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं जो THQs हैं, उनके ऊपर हर डिजीज़ के हवाले से SOPs हैं कि हमने उनकी कंट्रोल और प्रिवेंशन में करना क्या है, ताकि टर्शियरी हॉस्पिटल्स के ऊपर वर्कलोड कम हो. अब स्क्रीनिंग की बात जहाँ तक हेपेटाइटिस की बात है, उसमें जो हमारा स्ट्रक्चर बना हुआ है वो 8 तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स हैं जो हमारी तहसीलों के अंदर वाकया है. यहाँ पर हमारे पास एक किस्म की सेंटिनल साइट्स बनी हुई हैं. सेंटिनल साइट्स सर्वेलेंस साइट्स वो साइट्स होती हैं जिसमें हम अपनी डिजीज़ ऑफ कंसर्न का डाटा लेते हैं. लेट सपोज हमारे पंजाब में हम लोगों ने कहा कि हेपेटाइटिस की जो प्रेवलेंस है इट इज़ मोर देन 7-8%. इसको जांचने के लिए हमने कुछ साइट्स आइडेंटिफाई की जहाँ पे इन्फ्लक्स ऑफ पॉपुलेशन है उस कम्युनिटी का, और वहाँ पर हम लोग इन लोगों की स्क्रीनिंग करते हैं. और ये रैपिड टेस्ट के ऊपर हेपेटाइटिस की स्क्रीनिंग होती है. जो रैपिड टेस्ट पे स्क्रीनिंग होती है उसमें से लोगों के हम फिर PCR टेस्ट जो है वो भी लाहौर भिजवाते हैं ताकि कन्फर्मेशन हो, और यहाँ पर ही इनका फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट किया जाता है और साथ वैक्सीनेशन भी की जाती है. तो ये कुछ कंपोनेंट हैं जिसके अंदर हमारा प्राइमरी सेकेंडरी जो इसमें काम कर रहा है. सिमिलरली जो अवेयरनेस कंपोनेंट है दैट इज़ प्राइम ऑब्जेक्टिव ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी जो हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट है, जिसमें हेल्थ प्रमोशन नंबर 1 कंपोनेंट है और प्रिवेंशन जो है वो नंबर 2 कंपोनेंट है, फिर क्यूरेटिव और ये बाकी सर्विसेज इसके बाद आती है. तो जैसे कि डॉक्टर तैयब ने बताया कि उन्होंने एक मॉडल बनाया हुआ है और वो जाते हैं और स्क्रीनिंग करते हैं. बेसिकली ये चीज़ें किसी एक यूनियन काउंसिल में तो लिमिटेड हो सकती हैं, लेकिन ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट के अंदर यूनिफॉर्मली जो है वो हमारा डिपार्टमेंट जो है वो कर रहा है, और हम ये हर मंथ पे वो डिजीज़ डाटा प्रोवेंशल ऑफिस पे शेयर कर रहे हैं, जिसके अंदर ये हेपेटाइटिस के अंदर जो भी हमारे पास स्क्रीनिंग का डाटा आ रहा है उस डाटा को एनालिसिस होता है और फिर उसके अकॉर्डिंगली प्रिवेंटिव मेजर्स जो हैं वो फील्ड में लिए जाते हैं. अब अगर आप देखें कि हेपेटाइटिस के अंदर कौन से ऐसे रिस्क ग्रुप्स हैं जिसको हमने फोकस करने की ज़रूरत है, तो उसके लिए भी हमने एनालिसिस में देखा कि हमने अपने एरिया में वो एरियाज़ देखे कि जिसमें कम्युनिटी जो थी वो ज़्यादा इंजेक्टेबल ड्रग्स को ले रही थी, तो ये एक रिस्क फैक्टर था जो हम एनालिसिस कर रहे थे. सिमिलरली वो लोग जो बार्बर सैलून्स या इस तरह की शॉप पे जाते हैं जहाँ पर ये इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो स्टेलाइज नहीं होते और वो फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं, इन एरियाज़ के अंदर हमने इनकी मॉडलिंग की और इसके अंदर हमने कोशिश किया कि इनको अपनी लूप में लेकर आए. तो ये कुछ चीज़ें थी जो रिस्क फैक्टर एनालिसिस के हवाले से हम लोगों ने इस इन सेक्टर्स में किया. तो आप लोगों का अगर इस प्राइमरी सेकेंडरी के हवाले से कोई सवाल है तो आई एम रेडी टू आस्क टू आंसर क्वेश्चंस रिगार्डिंग प्राइमरी सेकेंडरी के हवाले से. काइंडली पार्टिसिपेंट्स अपना माइक जो है अनम्यूट करके सवाल पूछ सकते हैं. कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज सर से करें.
डॉक्टर एहसान से मेरा सवाल है सर, हम एज अ वी फैट हमारे पास मेडिकल स्टूडेंट्स की एक काफ़ी बड़ी बॉडी है, जैसा कि आप जानते हैं, हमें भी अपनी नेक्स्ट प्रेजेंटेशन भी देंगे आपको कि वी फैट जो है वो अब तक क्या काम कर चुकी है और क्या कर रही है। और मैं ये जानना चाहूँगा कि एज अ मेडिकल स्टूडेंट्स हम हेल्थ केयर डिपार्टमेंट के लिए किस तरह फ्रूटफुल साबित हो सकते हैं, आपकी कुछ अगर एक्टिविटीज़ हैं जिसमें आप हिस्सा ले सकें और अपना टाइम जो है वो वॉलंटियर कर सकें। देखिए, हमारे सबसे जो प्राइमरी डेफिशिएंसी नज़र आती है मुझे, वो रिसर्च जो है ना, रिसर्च का जो कंपोनेंट है वो बहुत ज़्यादा डेफिशिएंट है। तो जैसे हमारी अब ये जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, ख़ास करके अंडर द लीडरशिप ऑफ डॉक्टर उमर वाइस चांसलर जो हमारे हैं, उनकी लीडरशिप में जब यूनिवर्सिटी डिक्लेयर होगी रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी, तो इसमें हमें रिसर्च ओरिएंटेड जो है ना वो चीज़ों को देखना चाहिए। अभी करंटली जो है ना वो सिनेरियो कोविड का चल रहा है, तो कोविड के हवाले से भी हम इसमें कोई ना कोई रिसर्च के हवाले से भी बात कर सकते हैं। जैसे अब आप देखेंगे डेल्टा वेरिएंट आ रहा है, अब डेल्टा वेरिएंट जो है उसकी डिजीज़ प्रोग्रेशन के ऊपर हम लोग के पास बहुत डाटा अवेलेबल है, कितने लोग जो हैं वो पॉजिटिव हैं और पॉजिटिविटी की किस कम्युनिटी में बढ़ रही है और इनकी सीरोटाइपिंग में क्या चीज़ नज़र आ रही है। इसी तरीके से अगर आप हेपेटाइटिस के ऊपर देखना चाह रहे हैं, तो हेपेटाइटिस में हमारे पास मैपिंग हुई हुई है और हम इसकी रिस्क फैक्टर एनालिसिस कर सकते हैं, उसके ऊपर हम पेपर लिख सकते हैं। जितनी भी यूनिवर्सिटी के अंदर आप रिसर्च करेंगे उतनी इसकी ग्रेडेशन होगी, उतनी ही जो है ना वो यूनिवर्सिटी और इंटरनेशनली भी इसकी ग्रेडेशन होगी। तो हमारे पास जो चीज़ें डेफिशिएंट हैं वो है रिसर्च, और रिसर्च के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं वो हमारे साथ कुछ आपके लोग इंगेज भी हैं, जिसमें अभी वो रिसेंटली एक रिसर्च प्रोजेक्ट कर रहे हैं जिसमें वो प्रोवेलेंस ऑफ कोविड देख रहे हैं इन हेल्थ केयर वर्कर्स पोस्ट वैक्सीनेशन सिनेरियो में, जिनकी वैक्सीनेशन हो चुकी हुई है। तो इस तरह के प्रोजेक्ट में आप लोग हमारे साथ कोलैबोरेट करते हैं और वी आर वेलकमिंग देम, मोर देन वेलकम। हमारा हर जो डाटा अवेलेबल है उसके एक्सेस के हवाले से आपको एक्सेस मिल सकती है, प्लस ये हम गाइड कर सकते हैं क्योंकि हम लोग मैक्सिमम जितने भी हेल्थ मैनेजर्स हैं वो पब्लिक हेल्थ के अंदर स्पेशलिस्ट हैं और वो रिसर्च के हवाले से रिसर्च कर चुके हुए हैं, इंटरनेशनल जर्नल्स के अंदर भी उनकी रिसर्च जो है वो छप चुकी हुई है। तो इसका मतलब ये है कि आप लोग अगर करने इंटरेस्टेड हैं तो आप आएँ, कम्युनिटी मेडिसिन के थ्रू आएँ हमारे पास आके करें। श्योर सर, हम ऑन बोर्ड लेंगे, हमारे जो डायरेक्टर हैं रिसर्च डायरेक्टर अदाया उमर, एंड वी विल श्योरली गेट इन टच विद यू एंड शेयर आवर रिसर्च प्रपोजल। वेलकम। वैफ, इसमें मैं आपको बता दूँ कि रावीजन कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के साथ इंगेज है और काफ़ी अर्से से जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के सर, ये बहुत शोर आता है पीछे से, काइंडली बाकी लोग माइक म्यूट कर दें। यस सर, आप ठीक है? आप ठीक है? तो मैं वैफ आपको दोबारा रिपीट करता हूँ कि जो रविदन कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम है वो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के साथ काफ़ी अरसा से जो है वो इंगेज है और डिफरेंट एक्टिविटीज जो प्रोग्राम्स होते हैं डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के अवेयरनेस की जो कंपेन्स हैं उसमें भी हिस्सा ले रही हैं और जो अभी डेफिनेटली जो रिसर्च एक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर भी यह है कि हमारे काफ़ी स्टूडेंट्स इंगेज हैं जिनको मैंने सर एहसान गनी के साथ इंगेज किया था। और डेफिनेटली रिसर्च इज़ द वन ऑफ द की to explore many unhidden realities जो कि आपको broader vision और better policy बनाने के लिए एक हिकमत अमली बनाने के लिए असूल वज़ा कर सकती है। तो this is one of the thing। सर एहसान, मेरा आपसे हेपेटाइटिस की जो बढ़ती सूरत हाल है रावलपिंडी रीजन के अंदर, इसमें आपने देखा होगा आई वी ड्रग यूजर्स का आपने किया है, मैं आपको इस तरफ का सोचो मजबूर कराना चाह रहा हूँ कि जो ब्लड स्क्रीनिंग है वो कितने हद तक हो रही है और होनी चाहिए, क्योंकि हेपेटाइटिस का जो बढ़ता हुआ रुझान है, जैसे सेक्स वर्कर्स हैं और जो डिफरेंट आईवी ड्रग यूज़र्स हैं, पीने का साफ पानी और जो सीवरेज का निज़ाम है, हिफ्ज़ान सेहत के जो असूल हैं, जैसे डिफरेंट वेंडर्स हैं, डिफरेंट ऐसी दुकानें हैं जहाँ पर खाने का जो बड़ा ही नाकस निज़ाम है, तो इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी कुछ अलाइड डिपार्टमेंट के साथ इंगेज है? जी बिल्कुल, जैसे आप ये कह रहे हैं ना, ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी बनी हुई है हमारी और वो बेसिकली देख रही है डिफरेंट हॉस्पिटल्स को, खास करके जो हमारे हॉस्पिटल्स हमारे
प्राइवेट और पब्लिक हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पर ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन की फैसिलिटीज़ हैं उसको वो विज़िट कर रही है, और बाकायदा उन्होंने एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है कि बग़ैर स्क्रीनिंग के ब्लड जो है वो ट्रांसफ्यूज करने को वो उसको देखें। और सिमिलरली ये जो आपने बाकी हाइजीन के बारे में बताया है कि जी जो ये ईटरीज हैं या इसके अंदर कुछ अडल्ट्रेशन हो रही है, बाकी चीज़ें हो रही हैं, इसके अंदर हमारे पास जो तहसील सैनिटरी इंस्पेक्टर्स हैं डिफरेंट एरियाज़ में, वो गाहे बगाहे इन एरियाज़ को जाकर देख रहे हैं। बाकी जो वाटर के हिसाब से जो बात है वो यही है कि हमारे पास बहुत से इलाकों में स्कर्सिटी ऑफ वाटर है और लोग जो हैं वो स्टोरेज कर रहे हैं जिसके अंदर पानी जो है उसकी सैम्पलिंग होती है, लेकिन वहाँ पर ये प्रॉब्लम यही आ रही है कि वो सूटेबल नहीं है ड्रिंकिंग के लिए। और ये हम हर लेवल के ऊपर हर एडमिनिस्ट्रेशन के मीटिंग के अंदर भी हम लोग बताते हैं ताकि वो एक प्रॉपर इसका जो है मैकेनिज्म इवॉल्व करें ताकि सेफ और क्लीन ड्रिंकिंग वाटर का जो है वो भी इंतज़ाम हो इन एरियाज में। सर मैं दो बातें पूछना चाह रही थी। सर पहली बात तो ये कि अभी आपने सेफ ड्रिंकिंग वाटर और इसके बारे में बात की है, तो सर अगर किसी एरिया के अंदर ज़्यादा केसेस आ रहे हैं हेपेटाइटिस के, डेफिनेटली वाटर से ट्रांसमिट हो रहा है, तो सर उसके लिए मतलब जो रेजिडेंट्स हैं उस एरिया के वो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी वालों को इन्फॉर्म करते हैं इसके बारे में कि इस एरिया के अंदर एक दम से इतना ज़्यादा हेपेटाइटिस आना शुरू हो गया है। बिकॉज चले हेपेटाइटिस बी और सी के केसेस हम कह लेते हैं कि वो आते हैं तो वो रिपोर्ट हो जाते हैं क्योंकि दैट इज़ अ नॉन सेल्फ लिमिटिंग डिजीज, लेकिन जैसे हेपेटाइटिस ए और ई है वो सेल्फ लिमिटिंग होता है और उसके अंदर वो हो के ठीक भी हो जाता है तो मोस्ट ऑफ द पीपल हु आर इन्फेक्टेड विद दिस वो हॉस्पिटल्स तक जाते ही नहीं है, लोगों को पता ही नहीं होता। तो सर इस केस के अंदर अगर किसी एरिया के अंदर एकदम से इसकी एक आप कह लें कि पेंडेमिक आ जाती है हेपेटाइटिस ए और ई की, तो उस केस के अंदर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी को इन्फॉर्म करना होता है, वो फिर आगे से एक्शन लेंगे इसके ऊपर। मैडम आप जिस बात की बात कर रही हैं ना वो बेसिकली आउटब्रेक इन्वेस्टिगेशन आउटब्रेक्स हैं। आउटब्रेक्स जो हैं वो लिमिटेड ज्योग्राफिकल एरिया में जो हमारा नॉर्मल थ्रेशहोल्ड है ना किसी डिजीज़ का, अगर उस डिजीज़ से ज़्यादा डिजीज़ रिपोर्ट हो रहा है किसी एरिया से किसी लोकेलिटी से तो दैट इज़ अ आउटब्रेक। तो आउटब्रेक के लिए हमारे पास जैसे आप कह रही हैं कि हेपेटाइटिस के हवाले से अगर कोई आ रहा है तो उसके लिए सबसे पहली बात है कि ऑन ग्राउंड इन्वेस्टिगेशन और कन्फर्मेशन करना सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके लिए हमारी टीम्स हैं वो जाती हैं फील्ड के अंदर, उसमें क्लिनिकल साइट को भी देखा जाता है और सैम्पलिंग भी की जाती है ताकि हम लोग किसी लैब की असिस्टेंट से उस डिज़ीज़ को जो है वो एक्सप्लोर करें कि वाकई इस एरिया में जो ये आप बता रहे हैं जो डिज़ीज़ ऑफ कंसर्न है यही है। उसके लिए एक उस कम्युनिटी का सर्वे या फिर हम रेट्रोस्पेक्टिव सर्वे करते हैं जहाँ पर क्लोज कम्युनिटीज़ हैं और वहाँ पर डायरियल डिजीज आ रहे हैं या कोई ऐसी बातें आ रही हैं, तो इसके हवाले से एक बकायदा हमारा एक रिजीम होती है, एक प्रैक्टिस होती है कि जी हम उस एरिया में जाएं और उस एरिया में हम सैम्पलिंग करें, उस एरिया में हम लोगों के इंट्रोड्यूस करें, एक केस डेफिनेशन बनवा के उसके हवाले से जो डिजीज़ ऑफ कंसर्न है उसको जाके देखें और उसके बाद जितने भी केसेस उस एरिया में हैं उनको एनालाइज करें कि बेसिकली कौन सा एज ग्रुप इफेक्टेड था, इसमें मेल्स कितने थे, इसमें फीमेल्स कितनी थी, और इसके अलावा पॉपुलेशन के हवाले से कितने लोग इन्फेक्ट हुए, अगर 1000 लोग थे तो उस 1000 लोगों में कितने लोग ऐसे थे जो इस डिज़ीज़ के मुताबिक इन्फेक्ट हुए। इस तरीके से हम लोग डाटा लेते हैं और फिर उसके अलावा प्रिवेंशन एक्टिविटीज़ होती हैं। सर मैं ये कहना चाह रही थी कि जैसे कोविड इट्स बिन अराउंड 1.5 ईयर, लेकिन अभी भी कोविड के बारे में किसी को कोई खास नॉलेज नहीं है कि हाउ डज इट अफेक्ट अदर सिस्टम्स या इस तरह से। तो सर मैंने रिसेंटली अभी मेरी पर्सनल जो मैंने ये देखा है ऑब्जर्वेशन थी कि मैंने एक हॉस्पिटल में देखा है कि 4 एक्यूट लिवर फेलियर के पेशेंट थे और वो 4 पोस्ट कोविड थे। तो सर मे बी दिस इज कम्प्लीटली कोइंसिडेंटल, लेकिन मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि सर ऐसी कोई रिसर्च या ऐसा कुछ कोई प्रोग्राम चल रहा है जिसके अंदर हम इफेक्ट ऑफ कोविड ऑन लिवर जो है उसको असेस कर रहे हों कि ये वाकई लोगों को इफेक्ट कर रहा है या ज़्यादा प्रोन टू हेपेटाइटिस कर रहा है। मैडम देखिए आपने बड़ी इंपॉर्टेंट और अच्छी बात कही है। अब देखें क्लिनिकल साइट पर अगर आप देखें तो आप अपने होली फैमिली हॉस्पिटल को उठा के देख लें जहाँ पर आपके पास मल्टी ऑर्गन फेलियर और लिवर की सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना हुआ, तो ये जो आपका एक
एक आपका दिमाग में जो एक बात आ रही है, आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं क्लिनिकल एस्पेक्ट के साथ। आप क्या देखना चाह रहे हैं, आप आपका डिजीज ऑफ कंसर्न क्या है, कौन से रिस्क फैक्टर्स आप एनालिसिस करना चाहते हैं और आउटकम क्या होगा इसका, तो ये तो आप खुद डिसाइड करें। जहाँ तक पब्लिक हेल्थ के हवाले से ताल्लुक है, जहाँ पर आप प्रिवेंशन एस्पेक्ट को देख सकते हैं, डेटा के हवाले से देख सकते हैं, जो प्राइमरी सेकेंडरी वाले दे सकते हैं, उसमें हम आप लोगों के वो आपके लिए हम अवेलेबल हैं। बाकी ये आपने बड़ी अच्छी बात की है, इसमें हम अपने क्लिनिकल जितने भी हमारे टर्शियरी हॉस्पिटल्स वाले लोग काम कर रहे हैं उनको ऑन बोर्ड लेकर तो हेपेटाइटिस या अपना लिवर के हवाले से देख सकते हैं, क्योंकि मल्टी ऑर्गन फेलियर्स के अंदर कोविड का क्या रोल हो सकता है। देखिए ना, मल्टी ऑर्गन फेलियर हो रहे हैं और ये पोस्ट कोविड जो है, अगर ये इंक्रीज कर रहा है तो दैट कैन बी इन्वेस्टिगेटेड कि क्यों ऐसा क्यों हो रहा है। क्योंकि बाज जो रिसर्च हैं जिसमें एटॉप्सीज हैं, एटॉप्सीज अगर है तो एटॉप्सीज में ये पता चला है कि जी ये कोगुलेशन, ब्लड कोगुलेशन की वजह से हो रहा है, और लोगों को जो ये हम लोग कहते हैं कि जी निमोनियाज हैं और ये है, उसको अगर हम देखें तो वो एक कोगुलेशन की वजह से जो है ना ये ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो ये तो उसके साथ आपको कोरिलेट करने की बात है। ऑडियंस में से किसी का सवाल हो, पार्टिसिपेंट्स किसी का कोई क्वेश्चन, वी हैव अ लास्ट क्वेश्चन सर एहसान गनी। ओके सर, मैं आपसे लास्ट क्वेश्चन करता हूँ। सर देखें, जो सोसाइटी है हमारी उसमें बहुत सारे टैबोज हैं, जो हेपेटाइटिस वन ऑफ द दैट इंक्लूडेड एज टैबोज। हम डायबिटीज और हाइपरटेंशन और जो कार्डियोवास्कुलर डिजीजेज हैं उनको बड़े फख्र से जाके तो डॉक्टर को भी एड्रेस कर लेते हैं कि जी मुझे तो जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर एहसान, से मैं क्वेश्चन करना चाह रहा हूं हेपेटाइटिस। जी कैन यू लिसन मी? ओके आप कर लें। जी कर लें। जी डॉक्टर एहसान से मैं ये जानना चाह रहा हूं, जिसने हेपेटाइटिस के हवाले से कॉजेस को डिस्कस किया जाता है और इस फोरम पे भी डिस्कस किया गया, तो इसमें जो एक बहुत बड़ा फैक्टर आता है वो बार्बर्स और सैलून शॉप्स वगैरह का है। तो क्योर के हवाले से तो डॉक्टर साहब ने बात की और इससे पीछे पहले भी बात हो चुकी है, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि इन शॉप्स पर प्रिवेंशन के हवाले से भी कोई डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी काम कर रही है या कोई प्रोग्राम में टाइम लाइन में है कि इन फ्यूचर इसको किया जाएगा, क्योंकि जब तक ये लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो मेरे ख्याल से हेल्थ सेक्टर के लिए इम्पॉसिबल है कि वो इस चीज़ को कोप कर सकें। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच, बड़ी अच्छी आपने और पर्टिनेंट सवाल किया है। इसमें हेपेटाइटिस कंट्रोल जो प्रोग्राम है पंजाब का, उसके अंदर बकायदा ये स्क्रीनिंग हो रही है। मतलब हमने सबसे पहले तो इनका डाटा कलेक्ट किया है पूरे डिस्ट्रिक्ट में हैं कितने, और उसमें हमने प्रायोरिटाइज किया, क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं जो बार्बर शॉप्स के अंदर नहीं बैठे बल्कि फुटपाथों पर बैठे हैं, उनको हमने प्रायोरिटाइज किया कि जो बिल्कुल वर्स्ट सिनेरियो में लोगों को जो ट्रीट कर रहे हैं और जो वहाँ पर जाके शेव और बाल काट रहे हैं, जो फुटपाथ पे बैठ के कर रहे हैं, सबसे पहले तो हमने इनको प्रायोरिटाइज किया और इनको लूप में लाने की कोशिश की है। साथ साथ हमने एक टैब में ऐप बना दिया है कि जो भी हमारा सुपरवाइज़र जाएगा वो डेली बेसिस पर, फर्ज करें आज उसका टारगेट 10 दुकानें विजिट करना है, तो 10 दुकानें विजिट करेगा और उसने क्या क्या चीज़ें उसमें देखनी है, क्या वो इंस्ट्रूमेंट्स को स्टेलाइज कर रहे हैं, या वो रीयूज़ तो नहीं कर रहा, या ब्लेड तो दोबारा चेंज करके लगा रहा है, और उसके बाद उसकी डिसइंफेक्शन कैसी है, वहाँ पे स्टेलाइजेशन कैसी है। तो ये सारे कंपोनेंट्स उसके अंदर शामिल हैं, ये शुरू हो चुकी हुई है लेकिन जिस पेस पर होनी चाहिए उस पेस पर नहीं है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये हम इसको और भी तेज़ करेंगे। सर थैंक यू सो मच। जस्ट लास्ट क्वेश्चन मेरी तरफ से कि जो टैबोज हैं लाइक हेपेटाइटिस, इसमें कम्युनिटी लीडर्स का रोल हेल्थ प्रमोशन एजुकेशन के हवाले से, इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी का रोल? या बहुत बजा आपने फरमाया। उसमें यह है कि देखें, हम लोग अवेयरनेस कंपोनेंट को किसी तरह भी किसी चीज़ में भी निकाल नहीं सकते। हमारी कम्युनिटी का जो हेल्थ सीकिंग बिहेवियर है बिल्कुल ज़ीरो है, वो हमेशा उस वक्त हॉस्पिटल में पहुँचते हैं जिस वक्त जो है ना बात बिल्कुल सर से ऊपर से गुजर चुकी होती है, और फिर वायलेंस हो रहा होता है कि डॉक्टर्स ने नहीं देखा और डॉक्टर ने नहीं बचाया। बेसिकली यही है कि जब तक हम अवेयरनेस लोगों में क्रिएट नहीं करेंगे, और साथ डिटरेंस, सबसे पहली बात है डर। अभी देखें आप इंडिया की, उन्होंने दिखाई कोविड की सिचुएशन कि डेल्टा वायरस फैल रहा है और लोग मर रहे हैं फुटपाथों पे, तो लोगों ने वैक्सीनेशन सेंटर्स का जो है ना रुख करना शुरू कर दिया, और जोक दर जोक जो है वैक्सीनेशन सेंटर में आ रहे हैं।
इसी तरीके से हम लोगों को अवेयरनेस के साथ लोगों में डर डालना ज़रूरी है, और साथ साथ इसकी लेजिस्लेशन ज़रूरत है। हमारे मुल्क में जो फुकदान है वो ये है कि हमारा लॉ जो है वो नहीं इम्प्लीमेंट होता। अभी हमने डेंगी सीज़न ऑन है, इसमें हम दफ़ा 144 लगा के बैठे हों, जो कि एक टेम्प्रेरी दफ़ा है। इसको अगर हम प्रॉपर एपिडेमिक एक्ट बनाकर इम्प्लीमेंट करें तो हर लेवल के ऊपर लोगों को पता हो कि जो भी वॉयलेट करेगा उसके साथ क्या होगा। वैक्सीनेशन है, वैक्सीनेशन जो है वो बच्चों की अच्छा वैक्सीनेशन हो चाहे एडल्ट की वैक्सीनेशन हो, ये मैंडेटरी होनी चाहिए। इसी तरीके से जो अवेयरनेस है कि हेपेटाइटिस फैलता कैसे है, इसी तरह ये ब्लड बॉर्न जितनी भी चीज़ें हैं इसके हवाले से हमें बताने की ज़रूरत है, और लोगों में जो है डर और खौफ पैदा करने की ज़रूरत है कि अगर वो ये नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ प्रिवेंटिव एक्शन लेंगे, तब जाके माशरे में जो है वो तब्दीली आएगी। वरना ये जिस तरह हम लोग बैठ के बैनर्स लगा के पोस्टर लगा के बात कर रहे हैं, मेरा ये ख्याल है कि बैनर पोस्टर से काम बहुत आगे जा चुका हुआ। थैंक यू सो मच फॉर योर वैल्यूबल टाइम, आपने अपनी मसरूफियत से हमें वक्त दिया, और वी आर रियली ऑनर्ड। और इंशाल्लाह नेक्स्ट भी हम जो आगाही के प्रोग्राम हैं वो करते रहेंगे, एंड इस उम्मीद के साथ कि हम इस वबाई अमराज से जल्द अज जल्द छुटकारा हासिल करेंगे। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू वेरी मच जी डॉक्टर आसिफ साहब और कोलीग्स फ्रॉम आरएमयू और स्टूडेंट्स, इट्स एन ऑनर टू बी इन द वेबिनार, और ये फर्स्ट इंटरेक्शन है। इंशाल्लाह हम आगे भी आप लोगों के साथ चाहेंगे कि इंटरेक्शन हो, और जो आप लोगों के प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर भी हमें आगाही हो कि किस तरीके से जो हमारा स्पेशलाइज हेल्थ केयर है वो डिफरेंट एरियाज़ को टच कर रहे हैं, और क्या क्लिनिकल एस्पेक्ट्स हैं और ट्रेनिंग ट्रेनिंग ट्रीटमेंट के हवाले से जो काम हो रहा है। तो इट वॉज ए वेरी वंडरफुल वेबिनार, एंड आई एम थैंक यू टू ऑल थैंक यू जी डॉक्टर एहसान गनी साहब, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं फ्रॉम द टीम ऑफ वी फैट आर एम यू और रवि की तरफ से। थैंक यू सर। थैंक यू। सो हम अपने अब जो फर्स्ट सीरीज ऑफ द वेबिनार है इसके थर्ड सेशन की तरफ बढ़ते हैं, और यहाँ पे मैं ये बताता चलूँ व्यूअर्स के पाकिस्तान 22 करोड़ की एक तादाद का मुल्क है और तरक्की पजीर मुल्क है, लेकिन अगर हम शराय खानगी देखें कि हमारी तालीमी शराह कितनी है, तो लेटेस्ट जो अदाद व शुमार है उसके मुताबिक हम समझते हैं कि 67-70% जो है वो लोग पढ़े लिखे हैं। इसका मतलब है कि उन पढ़े लिखों को मज़ीद अच्छे ज़िंदगी के असूल अपनाने चाहिए, और अपनी ज़िंदगी में वो ऐसी जो रूटीन है वो वज़ा करनी चाहिए जो उनको सेहत की तरफ लेके जाए। लेकिन जब हम साथ ही साथ वबाई अमराज की शरह को देखते हैं और इसके बढ़ते हुए रुझान को देखते हैं, डबल बर्डन ऑफ डिज़ीज़ को देखते हैं, तो हेपेटाइटिस के हवाले से यह है कि पाकिस्तान दूसरे नंबर पे है, और हम अब ये बात करें कि फाइंड मिलियन, तो इसी हवाले से हमने मज़ीद इसको सेशन को तकवीर देने के लिए रोल ऑफ टीचर क्या है, टीचर रूहानी बाप की हैसियत रखता है और इसका ज़िंदगी के किसी भी इंसान की ज़िंदगी के अंदर बहुत कलीदी किरदार होता है, कि जब इंसान छोटे से बड़े उम्र की तरफ बढ़ता है और वो टीचर के साथ इंटरेक्शन करता है, सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन करता है और अपने असूल वज़ा करना शुरू करता है। तो मैं बहुत मशहूर हूँ मलिक सदफ अली साहब का, जो कि एम फिल हैं बायो साइंसिस के अंदर, ही इज़ गोल्ड मेडलिस्ट और लेक्चरर हैं बायोलॉजी इन हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट, और इन्होंने भी कहीं जाना था, लेकिन मैं बहुत मशहूर हूँ सर का कि इन्होंने अपना वैल्यूबल टाइम हमारे लिए स्पेंड किया और अपनी मीटिंग को पोस्टपोन किया। और ये जो नेशनल हमारा प्रोग्राम है, ये जो अज़म लेके हम चल रहे हैं, इसके अंदर अपना कलीदी किरदार अदा करने के लिए यहाँ पे हमारे साथ शामिल हुए। जी सदफ अली, कैसे हैं आप? ठीक हैं? खैरियत हैं? सर माइक अपना अनम्यूट कर लीजिएगा। जी फाइन, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर वैल्यूबल टाइम। मैम the presentation from the sir, usko display karenge sir, main wo share kar raha hu sir, just okay. a minute
जी ठीक हो गया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल डॉक्टर आसिफ, मैं बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने ये वेबिनार अरेंज किया, आपकी इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट्स हैं और काफ़ी टाइम से आपको मैं देख रहा हूँ कि आप बड़े पैशन के साथ हेल्थ सेक्टर में काम कर रहे हैं और कम्युनिटी अवेयरनेस पर आपकी बहुत सारी खिदमात हैं। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह ताला आपकी इन एफर्ट्स के नतीजे में पाकिस्तान के अंदर बहुत कुछ चेंज होगा और बहुत बेहतरी आएगी इन्फेक्शियस डिजीज़ के हवाले से। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सर, ये एफर्ट जो है वो एक टीम वर्क है जिसमें हम बहुत सारे जो फैमिली मेंबर्स हैं, जिसमें से वी फैट के मेंबर्स हैं, हमारे कुछ इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल फाउंडेशन के मेंबर्स हैं, देन शिफा फॉर यू के मेंबर्स हैं। तो हम ये एक फैमिली हैं और हम ये फैमिली को मज़ीद स्ट्रेंथन कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये फैमिली मज़ीद स्ट्रेंथन होगी ताकि हम ये जो मुख्लिक मर्ज हैं और जो वबाई अमराज हैं इसके खिलाफ जंग लड़ सकें। थैंक यू सर फॉर योर काइंड वर्ड्स। जी सर, आपकी प्रेजेंटेशन सर इज हियर। आई थिंक इट्स नॉट माय प्रेजेंटेशन। आप प्रेजेंटेशन देख सकते हैं सर। मैं दोबारा शेयर कर रहा हूं। ओके, थैंक यू खुबैब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का सेशन जिस तरह के अपने इख्तिताम की तरफ मूव कर रहा है और इससे पहले हेल्थ डिपार्टमेंट के रिस्पेक्टेड मेंबर्स ने बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर की है, तो बिल्कुल मैं टाइम कंस्ट्रेंट को सामने रखते हुए अपने लिमिटेड टाइम में इसको कंक्लूड करता चलूँगा। तो हेल्थ एजुकेशन डेफिनेटली आज का जो पूरा सेमिनार है अगर उसको हम एक वर्ड में पैक करें या कंक्लूड करें तो दैट इज़ ऑल अबाउट हेल्थ एजुकेशन। और डेफिनेटली विद रिस्पेक्ट टू इवन WHO रिकमेंडेशन इंटेग्रेटेड डिजीज़ मैनेजमेंट की जो हम बात करते हैं, तो हम सब इस बात से बखूबी आगाह हैं कि डिजीज़ कंट्रोल के अंदर सबसे पहला स्टेप जो है वो डिजीज़ प्रिवेंशन का है। तो अगर डिजीज़ प्रिवेंशन नहीं होगी तो जितना मर्जी हेल्थ सेक्टर को एडवांस कर लिया जाए, जैसा कि अभी कोविड में हमने देखा यूनाइटेड स्टेट्स में या अदर कंट्रीज़ में, तो कम्युनिटी अवेयरनेस के बगैर और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के बगैर, प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज़ को फॉलो किए बगैर, कोई भी हेल्थ सेक्टर ये सारा बर्डन खुद से बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो इसी हवाले से जो आज की मेरी प्रेजेंटेशन है वो यही है कि हाउ टू टीच द कम्युनिटी एंड व्हाट आर द रोल्स ऑफ टीचर विद रिस्पेक्ट टू हेल्थ एजुकेशन। सो प्लीज स्लाइड नंबर 2। हेल्थ हेपेटाइटिस के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि ये एक वायरल डिजीज़ है और इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, इट इज़ ईदर वाटर बॉर्न डिजीज़ और ब्लड बॉर्न डिजीज़ है। तो जब हम एजुकेशन सेक्टर की बात करते हैं तो सर स्क्रीन शेयर हो रही है आपकी स्लाइड्स? जी स्लाइड्स शेयर हो रही हैं। श्योर सर, कैन आई कंट्रोल इट मायसेल्फ? मुझे यहाँ से कंट्रोल करना पड़ेगा। ओके प्लीज नेक्स्ट करते हैं। जी हेपेटाइटिस की जब हम कॉजेस या सोर्सेज की तरफ बात करते हैं तो हम सब जानते हैं कि वाटर बॉर्न और ब्लड बॉर्न है। अब इस हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि एजुकेशन सेक्टर का जो हेपेटाइटिस के साथ अगर हम एक लिंक क्रिएट करें तो बेसिकली वो वाटर बॉर्न या फूड बॉर्न डिजीज हैं, क्योंकि जो लोअर ग्रेड्स के स्टूडेंट्स हैं वो हाइजीन कंडीशंस को फॉलो नहीं कर रहे होते हैं या हमारे इर्द गिर्द का जो इन्वायरमेंट है वो भी प्रॉपरली हाइजीन नहीं है, तो हेपेटाइटिस ए या वाटर बॉर्न हेपेटाइटिस की जो वराइटीज़ हैं ये ज़्यादा कॉमनली बच्चों को इफ़ेक्ट करती हैं। अगर नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम मूव करें तो कुछ शायद फैक्ट शीट मैंने शेयर की है, इसमें डिफरेंट स्टडीज़ हैं जो अपनी अपनी रिसर्च में फैक्ट्स को क्लियर करती रहती हैं, रिपोर्ट करती रहती हैं। तो इसमें अगर आप देखें पाकिस्तान के हवाले से चिल्ड्रंस के अंदर जब हेपेटाइटिस को रिपोर्ट किया जाता है तो उसमें एक स्टडी ये कहती है कि 90% चिल्ड्रन जो हैं वो हेपेटाइटिस ए से बिलो 10 ईयर्स की एज में इन्फेक्टेड हो चुके होते हैं। इट मीन्स कि मेजॉरिटी ऑफ द चिल्ड्रन जो है वो वाटर बॉर्न डिजीज का शिकार हो चुके होते हैं। और इसके अंदर फिर क्या प्रॉब्लम है? अनहाइजीन कंडीशंस हैं। तो डेफिनेटली टीचर, स्कूल या जो भी इस तरह के इदारे हैं वो अगर इस चीज़ को कम्युनिकेट करें बच्चों के साथ तो इसके अंदर इम्प्रूवमेंट आ सकती है। इसी तरह अगर आप लास्ट के अंदर इस स्लाइड पर देखें, ठीक है प्लीज़ नेक्स्ट कर दें।
हेल्थ एजुकेशन की ज़रूरत क्यों है? अगर इसको हम जनरलाइज करें और ब्रॉडन पर्सपेक्टिव में देखें तो हेल्थ एजुकेशन इज डेफिनेटली नॉट जस्ट अबाउट हेपेटाइटिस ए एंड इट्स कंट्रोल, बट इट्स अबाउट कंट्रोलिंग ऑल काइंड ऑफ डिजीजेज एंड स्पेशली इन्फेक्शियस डिजीजेज. तो हेल्थ एजुकेशन जो है वो बच्चों के अंदर स्किल्स, नॉलेज और एटीट्यूड को डेवलप करती है. सो डेफिनेटली जब स्टूडेंट्स के पास इन्फेक्शियस डिजीजेज का इंफॉर्मेशन होगी और उनके अंदर एक पॉजिटिव एटीट्यूड आएगा अपने हाइजीन इन्वायरमेंट को इस्टेब्लिश करने में, तो यकीनन जो डिजीजेस की स्प्रेड है उसके अंदर भी रिडक्शन आएगी और हमें फेवरेबल रिजल्ट्स मिलेंगे. अगर नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम मूव करते हैं तो टीचर इन्फ्लुएंस देखें तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि टीचर, चाहे वो स्कूल हो, कॉलेज हो, मेडिकल कॉलेज हो, कोई यूनिवर्सिटी हो, तो इसकी अप्रोच बहुत स्ट्रॉन्ग है. यानी कि एक टीचर जो है पर्सनल लेवल पर भी एक पर्सन के साथ, कम्युनिटी मेंबर के साथ कंटेक्ट करता है, ये एक ग्रुप को भी अप्रोच कर रहा होता है, और इवन इसकी अप्रोच होती है एक मैस कम्युनिकेशन लेवल पर भी होती है. तो टीचर्स का रोल इस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो एक पर्सन टू पर्सन भी कम्युनिकेट कर रहा है और अपनी क्लास को, ग्रुप को भी कम्युनिकेट कर सकता है, और एक बहुत बड़े लेवल पर. और आज के दौर में जिस तरह से मीडिया एक बहुत बड़ा सोर्स है इंफॉर्मेशन को मूव करने का, तो टीचर्स अगर अपने इन सोर्सेज को इस्तेमाल करें और इस आपके इस मिशन में शामिल हो जाएं प्रिवेंटिव मेजर्स में, तो इससे बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हमें मिलने के तवक्को है और यकीनन मिलेंगे. नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम मूव करते हैं तो इसको मैं समराइज करते हुए आगे बढ़ता चलूँगा. प्राइमरी एजुकेशन डेफिनेटली यहाँ पर स्टूडेंट्स एक टीचर के पास आते हैं. प्रीवियस स्लाइड पर अगर हम देखें तो प्राइमरी एजुकेशन में हम जानते हैं कि बच्चे जो है वो उनका लाइफस्टाइल जो है वो डेवलपिंग स्टेज पर होता है, क्रिएट हो रहा होता है और उनकी हैबिट्स डेवलप हो रही होती हैं. सो किंडरगार्टन का लेवल जो है या प्राइमरी एजुकेशन, अगर यहीं पर टीचर्स को ट्रेन किया जाए कि वो इन्फेक्शियस डिजीजेस के रेफरेंस से बच्चों को अपने एनवायरनमेंट में रहना और अपने एनवायरनमेंट को आइसोलेट करना या अपने एनवायरनमेंट को क्रिएट करना सिखाएं, तो क्लास 1 to 5 या 6, 7, 8 ऑनवर्ड इन ग्रेड्स में बच्चों के अंदर जब हैबिट्स आ जाएंगी एक अच्छे हाइजीन एनवायरनमेंट को क्रिएट करने की और उसको सेंस करने की, तो डेफिनेटली ये हैबिट्स उनकी थ्रू आउट लाइफ का हिस्सा बनी रहेंगी. हायर एजुकेशन लेवल पर डेफिनेटली स्टूडेंट्स ग्रोन अप हो चुके होते हैं और वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं अपने सोसाइटी के प्रॉब्लम्स को, तो हायर एजुकेशन लेवल पर एक टीचर अपने स्टूडेंट को इंडिविजुअली भी कम्युनिकेट कर सकता है, डायरेक्ट स्टूडेंट टू टीचर कांटेक्ट होता है, ग्रुप लेवल लेक्चर्स हैं, डेमोंस्ट्रेशन है और सेलिब्रेशंस कंडक्ट की जाती हैं, सेमिनार्स कंडक्ट किए जाते हैं. तो ये एक बहुत बड़ा अच्छा मौका होता है कि जब आप विद इन 5 to 10 मिनट्स एक बहुत बड़े ग्रुप को एड्रेस कर सकते हैं और उस तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं. एट द एंड इसको मैं कंक्लूड करते हुए यही कहूंगा कि डेफिनेटली कम्युनिकेशन इज द की रोल इन प्रिवेंटिंग ऑल टाइप ऑफ इन्फेक्शियस डिजीजेस. तो इंशाल्लाह मैं कहता हूं कि मेरी कम्युनिटी के लोग और दीगर तमाम भी जो मैस कम्युनिकेशन लिंक्स पर हैं, ऐसी जगहों पर मौजूद हैं कि वो एक ग्रुप को अट्रैक्ट कर सकते हैं, एक ग्रुप को एड्रेस कर सकते हैं, तो उनको चाहिए कि अवेयरनेस दें डिजीजेस के बारे में और स्पेशली मैस कम्युनिकेशन को यूज़ किया जाए. यहाँ पर डॉक्टर आसिफ और आपकी टीम और जो डीएचओ साहब थे उनसे भी मैं ये गुजारिश करूँगा कि इस मामले में शायद आसिफ साहब ने एक जिक्र भी किया था ट्रेन द ट्रेनर्स. तो हम फील्ड में होते हैं आसिफ साहब के साथ, डेंगू के मामले पर हम रहे, हमने देखा कि डेंगू के मामले में जो सेमिनार्स किए गए, कॉन्फ्रेंसिस की गई या सेलिब्रेशंस की गई, उनका एक बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट आया और ये जो रीसेंट आउटब्रेक था रावलपिंडी में इसके बाद एक क्लियर कट डिक्लाइन नज़र आया. उसकी नेचुरल रीजंस भी हो सकती हैं लेकिन बहरहाल कम्युनिटी की जो सेंसिटाइजेशन थी उसका भी डेफिनेटली एक फैक्टर रहा है. तो ट्रेन द ट्रेनर्स प्रोग्राम को मैं आसिफ साहब से गुजारिश करता हूँ हेल्थ सेक्टर से कि वो उसको लेकर आगे चलें और अपने टीचर्स को, फैकल्टी मेंबर्स तक अपना मैसेज पहुँचाए ताकि वो इस मैसेज को आगे कन्वे कर सकें. हैंड टू हैंड जब चेन बनती चली जाएगी तो इंशाल्लाह अच्छे रिजल्ट्स आएंगे और आने वाले वक्त में हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान जो है वो हेपेटाइटिस फ्री भी होगा, पोलियो फ्री भी होगा, डेंगू फ्री भी होगा और बहुत सारी दीगर डिजीजेज जो हैं जो
थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का खासा बन चुकी हैं और डेवलप्ड कंट्रीज़ उससे जान छुड़ा चुके हैं, तो इंशाल्लाह हम उस पाइपलाइन में आ जाएंगे। थैंक यू वेरी मच। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। थैंक यू। हम अपने ऑडियंस से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि हमने अभी आप चैट में फेसबुक लाइव का इवेंट शेयर किया है, फेसबुक लाइव शेयर किया है, तो काइंडली जिस तरह डॉक्टर तैयब ने बात की कि हर हर बंदा जो है, हर मेडिकल स्टूडेंट इस हेपेटाइटिस अवेयरनेस का हिस्सा बन सकता है, तो उस हिस्से को हम आगे बढ़ाते हैं और हम सब से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सब लोग अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, अपने फैमिली ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को हेपेटाइटिस के बारे में आगाह किया जा सके। जी मेंबर्स में से कोई क्वेश्चन सदीप साहब के लिए, एज अ रोल ऑफ द टीचर के इस वाले से कोई अगर क्वेश्चन है तो कोई सजेशन देना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं कि टीचर्स के रोल को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, कौन सी ऐसी मेयर्स हैं, स्टेप्स हैं जो कि हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट टुगेदर ले सकते हैं और इस हेपेटाइटिस के हवाले से और डिफरेंट डिजीज़ के हवाले से भी क्या इकदाम किए जा सकते हैं। सर, सर मेरा एक क्वेश्चन ये था कि जैसे टीचर्स की ट्रेनिंग होती है, हर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के अंदर एक टाइम आता है जब टीचर्स की ट्रेनिंग हो रही होती है, सर उस टाइम में ये जो डिजीज़ के लिहाज से बच्चों की एजुकेशन है या डिफरेंट किस्म के जो सोशल इशूज हैं जिनके बारे में बच्चों को एक मतलब एक स्मॉल एज से ही आपने उनको बताना होता है ये सब कुछ, तो सर ये एक चीज अगर हेपेटाइटिस या बाकी डिजीजेस से रिलेटेड उसके अंदर अगर ऐड कर दी जाए तो मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत बेहतर चीज होगी कि जैसे आपने भी यही बात की है कि ट्रेन द ट्रेनर, तो वो डेफिनेटली टीचर्स जो है वो बच्चों को पढ़ा तो रहे हैं सब कुछ करें, लेकिन सर मेरा ये ख्याल है कि अगर इसके अंदर आप जो टीचर्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं उसके अंदर एक कंपल्शन डाल दी जाए इस चीज के बारे में भी कि हम उन टीचर्स को जो है वो इसके बारे में एजुकेट करें हेपेटाइटिस के बारे में भी, बाकी इन्फेक्शस डिजीजेस के बारे में भी, तो ये जो है ये बहुत बेहतर हो जाएगा। तो सर इससे रिलेटेड मतलब ये किसका काम है कि इसको उसके अंदर मतलब इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंदर इसको इंक्लूड किया जाए और इस लेवल के ऊपर जाके ये स्टेप्स लिए जाए। जी शीना, आपका क्वेश्चन बिल्कुल एक वैलिड और ऑथेंटिक है और आपकी इस सजेशन से मैं ना सिर्फ एग्री करता हूँ बल्कि इस सजेशन को मैं ऑलरेडी फॉरवर्ड कर भी चुका हूँ जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचती है। सो फार जो एक ट्रेनिंग का सिनेरियो चल रहा है या उसका जो फॉर्मेट है, तो डेफिनेटली ज़्यादातर ट्रेनिंग जो है वो प्रोफेशनल टाइप की होती हैं, उसके अंदर अदर एरियाज़ को टच नहीं किया जाता। मैं अपने इंस्टीट्यूट के अंदर डेंगू कंट्रोल प्रोग्राम का हिस्सा होने की वजह से इस तरफ मेरा माइंड बना और ग्रेजुअली फिर मैंने ये फील किया कि इट्स नॉट जस्ट अबाउट डेंगू। डेंगू तो एक स्मॉल सेक्ट है और काम है जो फ्यू मंथ्स के लिए होता है या फ्यू डेज का होता है, तो देयर आर मैनी अदर प्रॉब्लम्स। तो मैंने अपने जहाँ तक मेरी अप्रोच डिपार्टमेंट के अंदर बाकायदा एक हेल्थ कॉर्नर डिवेल्प किया और उसके अंदर डिफरेंट पोस्टर्स लगाए, डिफरेंट डिजीज़ के बारे में अवेयरनेस दी और अपने फ्रेंड्स को भी इस चीज़ को कम्युनिकेट किया। तो इंडिविजुअल लेवल तक तो मेरे ख्याल से और भी बहुत सारे लोग इस तरह का काम कर रहे हैं। डिफरेंट प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में मैं विजिट करने जब जाता हूँ तो मैंने देखा वहाँ पर भी कुछ ना कुछ हो रहा है, लेकिन ये सिस्टमेटिकली नहीं हो रहा। मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ और इसको अब कैसे कंडक्ट किया जा सकता है, तो डेफिनेटली हायर अथॉरिटीज तक इसकी हम सजेशन भेज सकते हैं और फाइनली जब तक ये टॉप लेवल से इसको अप्रूव नहीं किया जाएगा और जिस तरह पहले DHO साहब ने बात की कि लेजिस्लेशन करने की ज़रूरत है, फोर्सफुली करवाने की ज़रूरत है। हर बंदा इसको वॉलंटियरली नहीं करता, हर बंदा अपनी मर्ज़ी से नहीं करता, पैशन में हर बंदा काम नहीं करता। तो बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूँ और इसके लिए यही है कि हम आवाज़ उठाएं, इसको कन्वे करें तो फाइनली में भी जो लेजिस्लेशन करने वाली अथॉरिटीज़ हैं वो इसकी तरफ आ जाएं। या फिर एक और काम जो हो सकता है कि जिस तरह से आप लोगों की एक टीम है, तो कोई और अगर बड़ा फोरम है हेल्थ का, तो आप हेल्थ के उस बड़े फोरम तक इस चीज़ को कन्वे करें और वो हेल्थ का जो बड़ा फोरम है वो किसी हायर लेवल पर इस चीज़ को कम्युनिकेट करे, तो वहाँ से जब ये एज ए रूल नीचे की तरफ आएगा तो फिर ये ओबे करना और इसको
फेवर करना हर एक के लिए लाजमी हो जाएगा, तो इससे बड़ा यकीनन हमें जो है फायदा होगा। थैंक यू वेरी मच सर। अच्छा सदफ अली, आप को एक एक्टिविटी की तरफ सोचो मैं आपकी मबसूल कराऊंगा। जैसे जब डेंगू था तो हमने बच्चों को ये एक टास्क दिया था, टीचर्स को बेसिकली टास्क दिया था कि वो जो बच्चे घर जा रहे हैं उनको ये कहे कि डेंगू की पिक्चर बनाएं और मुख्तलिफ हिस्से कैसे साफ किए जाते हैं, डेंगू फैलता कैसे है, इससे बचाव कैसे मुमकिन है, तो उसकी डिफरेंट डायग्राम्स बना के अपने पेरेंट्स से साइन करा के लेके आए। सो दिस इज़ क्वाइट पॉसिबल कि वो हम एक इंस्टीट्यूशन लेवल पे या डिफरेंट हायर एजुकेशन लेवल पे कर सकते हैं। तो यानी हम इस पे कंपटीशन भी करा सकते हैं और इस एक्टिविटी को हाई भी क्रिएट की जा सकती है। बट साथ में आपसे एक क्वेश्चन करना चाहूँगा कि देखिए ये बताइएगा कि जो हमारी कम्यूनिटी और टीचर्स और पेरेंट्स के दरमियान जो गैप है रिगार्डिंग these all health promotion activities के हवाले से, कि जब वो student जो है वो कुछ सीखता है और वो घर जाता है और वो कुछ और activities होती हैं कि ये हमारा काम नहीं है, तो इसको कैसे, ये तो एक बुनियादी असूल है, तो इसमें teachers क्या role play करें? जी डॉक्टर आसिफ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और इस चीज़ में मैं ये कहूँगा कि हमें बहुत सारी और चीज़ों को भी कंसिडर करना होगा। इससे पहले DHO साहब ने भी बात की, लाइक आप जब इस चीज़ की बात करते हैं कम्युनिटी अवेयरनेस की, तो इसके अंदर सोशो इकोनॉमिक स्टेटस एक बहुत बड़ा हर्डल आ जाता है। स्केयरसिटी ऑफ वाटर की बात की, तो डेफिनेटली जब जिन लोगों के पास पानी स्टोर करने की जगह नहीं है और उनको पानी अवेलेबल नहीं है, तो उनको अगर ये कहा जाए कि स्टोरेज वाटर जो है वो डेंगू कॉज करता है, तो वो डेफिनेटली कभी भी उसको ओबे नहीं करेंगे। तो अपने प्लेटफॉर्म पर मैंने ये फील किया होता है बहुत सारी चीज़ें जो तो इसके अंदर डेफिनेटली जब हम ये वर्ड यूज़ करते हैं डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज, तो उसके अंदर यही फ़र्क आ जाता है कि डेवलप्ड कंट्रीज के बहुत सारे प्रॉब्लम्स एक्स्ट्रा नहीं हैं, हमारे पास जो प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत सारे खाम खा के हैं जिनको हम क्रॉस नहीं कर सकते। इवन एज अ डॉक्टर आप लोग जानते हैं कि आप अच्छी डाइट की बात करते हैं और बच्चों के लिए कैल्शियम की ज़रूरत, विटामिन्स की ज़रूरत, इन सारी चीज़ों की बात करते हैं, लेकिन लोग इसको कैसे फॉलो कर सकते हैं कि जब उनके पास सोर्सेस लिमिटेड होंगे? तो कुछ तो सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, और इसके अलावा जो प्रीवियस जनरेशन का अपना इंटरेस्ट है, उनका जो एजुकेशन लेवल है, ये भी एक हर्डल आ जाता है कि एक न्यू जनरेशन जो है या स्टूडेंट तो उसको फॉलो कर रहा होता है लेकिन उसकी फैमिली उसको फॉलो नहीं कर पाती, परसीव नहीं कर पाती। तो इसके लिए हमें डेफिनेटली वेट करना होगा विद द पैसेज ऑफ टाइम। आहिस्ता आहिस्ता हालात अच्छे हो रहे हैं, मीडिया का बहुत अच्छा रोल रहा है और लोग जो हैं वो सीख रहे हैं, हाइजीन के बारे में सीख रहे हैं, मैनर्स के बारे में सीख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इवन लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस होने के बावजूद लोग अपने घरों में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से हमें अपना काम करते रहना चाहिए और अच्छे की उम्मीद के साथ अच्छे रिजल्ट्स का वेट करना चाहिए। इंशाल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम सिचुएशन चेंज होगी और अच्छे इन्वायरमेंट की तरफ हम मूव कर जाएंगे। जी सर, हमारा वेबिनार जो है वो इख्तिताम को पहुंच रहा है और मैं डॉक्टर आसिफ से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपने क्लोजिंग रिमार्क्स जो हैं वो दे दें। थैंक यू मलिक सदफ अली, आपका बहुत मशहूर हूँ कि आपने अपने वैल्यूबल टाइम में से ये वक्त निकाला और हमें इस प्रोग्राम में शिरकत की। थैंक यू सो मच। तब पार्टिसिपेंट्स का भी बहुत शुक्रिया जो इस टाइम हमें सुन रहे हैं, जिन्होंने जूम ज्वाइन की हुई है, जिसमें वीफेड आरएमयू की काफ़ी ज़्यादा टीम मौजूद है, जिनका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस वेबिनार को अटेंड किया। Okay. और वी विल मेक श्योर कि आपको सर्टिफिकेशंस भी दी जाएंगी इसकी अटेंडेंस की बेस पे, आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा इफ यू अटेंड ऑल ऑफ दीस थ्री वेबिनार्स।
श्योर इंशाल्लाह। सो व्यूअर्स, आपने ये आज फर्स्ट सीरीज के जो पहला वेबिनार है जिसमें हमने ये डिस्कस किया है कि हेल्थ प्रमोशन और एजुकेशन का रोल क्या है हेपेटाइटिस के हवाले से, और इसके हवाले से सर तैयब ने बात की, डॉक्टर तैयब सैयद अख्तर ने बात की, DHO साहब आए थे, डॉक्टर एहसान गनी, उन्होंने भी जावया और मुफसल अंदाज में जो हेल्थ प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर है उसका रोल क्या है उसके हवाले से बात की, और एंड पे जो मलिक सदफ अली हैं उन्होंने टीचर्स का रोल जो कैसे हम उसको बेहतर बना सकते हैं उसके ऊपर मुफसल बात की। सो एंड पे मैं आपको सबको ये कहूँगा कि जानना जिंदगी है, और जान है तो जहान है। वैसियत मुसलमान हम ये कहते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है, और बहुत सारे ज़िंदगी के जो असूल हैं उनके ऊपर हम अगर बगौर मुताला करेंगे तो वो इतना मुश्किल नहीं कि हम उनको अपनी ज़िंदगियों के अंदर उस्तवार कर सकें, उनको हम उन पे चल सकें। तो इनमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो आपको रोज़मर्रा गाहे बगाहे मिलती हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, तो बराए मेहरबानी आप इन तमाम जो ऐसे मुजर जो खाने हैं, जो अगर आप देखें सिंपल पानी है उसको उबाल के आप पी सकते हैं, इसी तरह बहुत सारी और चीज़ें हैं जो कि आपके साथ डिस्कस हम आगे भी करेंगे। नेक्स्ट सेशन होगा जिसके अंदर हम इन्फेक्शन के हवाले से बात करेंगे, इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल मैनेजमेंट उसके हवाले से, तो आप मज़ीद जानेंगे कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हम हेपेटाइटिस को और दीगर बीमारियों से बच सकते हैं। तो मैं तमाम जो पार्टिसिपेंट्स हैं जो हमें फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं और जिन्होंने हमें अभी जूम पे भी देखा, मैं उन सब का बहुत मशहूर हूँ। हुबैब जिन्होंने मुझे को होस्ट किया उनका बहुत मशहूर हूँ, जो स्पीकर्स थे उन्होंने अपना वैल्यूबल टाइम हमें दिया। जी सर, थैंक यू सो मच। सर अगले वेबिनार्स के बारे में भी बता दूं कि हमारा जो अगला वेबिनार है वो 17 जुलाई को है, जिसका टाइटल है इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। उसमें हमारे पास गेस्ट स्पीकर्स में हैं डॉक्टर मोहम्मद मुजीब खान एंड जैकलिन अल्बर्ट और डॉक्टर आसिफ मकसूद। और उसके बाद जो थर्ड वेबिनार है वो होगा 26 जुलाई को, जिसमें हमने दावत दी है प्रोफेसर मोहम्मद उमर और प्रोफेसर शहजाद अली खान साहब को, और वो इस बारे में होगा कि हम उसमें जानेंगे कि पाकिस्तान की हेल्थ केयर पॉलिसी क्या है टुवर्ड्स हेपेटाइटिस फ्री पाकिस्तान। अगर हम ये गोल अचीव करना चाहते हैं 2030 तक, तो पाकिस्तान की क्या पॉलिसी है। तो दिस इज द फ्यूचर वेबिनार्स। हम अभी एंडिंग की तरफ जा रहे हैं, हमने वी फैट और आर कैप का इंट्रोडक्शन शेयर करना है अभी। ये सर ब्रीफ सा आप बता दें आर कैप की एक्टिविटीज के बारे में, और हम ऑडियंस को ये भी बताते चलें कि वी फैट आरएमयू ने अभी कोलैबोरेशन की है आर कैप के साथ, जिसके प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर आसिफ मकसूद, और इसका मकसद ये है, इस कोलैबोरेशन का मकसद ये है कि हम दोनों टीम्स मिलकर एक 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 मकसद की जानिब मिलकर काम कर सके और अपने रिसोर्सेज शेयर कर सके। तो आरकेप के बारे में सर आप थोड़ा सा ब्रीफली बता दें ताकि हम उसके बाद क्लोज कर लें। वी फाइट का पहले क्या चाहते हैं? श्योर सर, आई विल ट्राई टू मेक इट एज ब्रीफ एज पॉसिबल बिकॉज़ वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। स्लाइड्स रन कर दें। हां मैं सर मैं शेयर कर रहा हूं पहले अपना स्लाइड। थैंक यू एवरीवन फॉर योर पेशेंस पेशेंट लिसनिंग। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपको बता दें। हाँ तो मैं वी फैट आरएमयू के बारे में बताता चलूँ कि ये क्या एक्टिविटीज़ जो है अब तक कर चुकी है। हमारा जो गोल है वो ये है कि हम लार्जेस्ट वॉलंटियर बॉडी बनना चाहते हैं प्रिवेंटिव हेल्थ सेक्टर में पाकिस्तान की 2030 तक, और ऑब्जेक्टिव यही है कि हम पब्लिक अवेयरनेस बढ़ाएं, जितनी अवेयरनेस हम फैलाएंगे उतनी कम होगी, और जो स्टूडेंट्स हैं मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी और कल्चर ऑफ रिसर्च को भी प्रमोट किया जाएगा। ये हमारे चंद ऑब्जेक्टिव्स हैं।
चार हमारी डोमेन्स हैं, हेपेटाइटिस है, HIV, उसके अलावा ट्यूबरकुलोसिस है, उसके अलावा मलेरिया एंड डेंगी है, और हेपेटाइटिस ए एन ई और टाइफाइड है। हमारे चैप्टर्स इस वक्त पाकिस्तान के 20 से ज़्यादा कॉलेजेस में मौजूद हैं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये हमारा स्ट्रक्चर है वीफैट का। हमारे इवेंट्स होते हैं जिसमें हमारा जो सबसे काबिल जिक्र इवेंट है वो एनुअल वॉलंटियर कांग्रेस है, जिसमें हम पूरे पाकिस्तान से सारे वॉलंटियर्स को बुलाते हैं और वो इकट्ठे होते हैं, लेकिन कोविड की वजह से वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकी, तो वो ऑनलाइन करवाया गया था। वो वॉलंटियर ऑथ टेकिंग सेरेमनी होती है और एनुअल रिकग्निशन गाला डिनर होता है। तो बोर्ड्स ऑफ गवर्नर में हमारे पास हैं चौधरी मोहम्मद सरवर, जो कि चेयरमैन है। स्क्रीन शेयर नहीं हो रही, आप सब लोगों को स्क्रीन शेयर हो रही है? और जिनको नहीं शेयर हो रही, अगर आप फोन पे हैं तो आप अपने फोन पे स्लाइड करें लेफ्ट साइड पे, तो आपको स्क्रीन नजर आ जाएगी। और इसके पैटर्न्स में हर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, डीन्स होते हैं, और एडवाइजरी बोर्ड में हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ कि 2020 में वीफैट ने क्या अचीव किया, जो कि वीफैट के सारे मेंबर्स को पता होना चाहिए। कोविड की अवेयरनेस कैंपेन चलाई गई, और जिसमें इंफोग्राफिक्स थे, सीरीज, वीडियो सीरीज थी, पर पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट शेयर किया गया, ऑनलाइन वीडियो कंपटीशन करवाया गया। कोविड हेल्प डेस्क में उसको जो है वो फंक्शनल था, मार्च से सितंबर तक 12 डेस्क लगाए गए, 2 घंटे जो कि वॉलंटियर करते थे लोग अपना टाइम, और जो कि मैनेजर्स हैं वॉलंटियर हेल्प डेस्क के कोविड के हवाले से, वो आप लोग देख सकते हैं। फिर पीपी डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव थी, जिसमें बेनजीर भुट्टो अस्पताल में वीफैट आरएमयू ने भी हिस्सा लिया, और आरएमयू के स्टाफ को जो अलाइड हॉस्पिटल्स हैं हमारे, बेनजीर भुट्टो अस्पताल, वहां पे डिस्ट्रीब्यूट किए गए। उसमें ये सामान था जो कि बांटा गया, ये मेयो हॉस्पिटल की तस्वीर है, इंडस हॉस्पिटल में, बीबीएच में, ये 2020 की टीम थी जिसके प्रेसिडेंट हमारे सर हैदर थे, और सिंह के साथ कोलैबोरेट किया गया राशन डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से, जिसकी तस्वीर आपको दिखाई जा रही है। और हीरोज ऑफ वॉर अगेंस्ट कोविड, उनको रिकॉग्नाइज किया गया, उनको अप्रिशिएट किया गया, जिसमें डॉक्टर इमाम सत्तार थी, डॉक्टर जुरेज रियाज थे। अच्छा, और हमने ऑनलाइन वीडियो कंपटीशन करवाया, क्योंकि हम चाहते थे कि उन वीडियोस के जरिए हम ज्यादा से ज्यादा प्रमोशन करें कोविड के हवाले से, जिसमें मेडिकल इंस्टीट्यूट से 21 लोगों ने हिस्सा लिया, 90 एंट्रीज थी, और नॉन मेडिकल इंस्टीट्यूट से लोगों ने हिस्सा लिया। और वीडियो कंपटीशन जो है उसके विनर्स को हमने प्राइजेस दिए। अच्छा, हेपेटाइटिस अवेयरनेस कैंपेन जो है वो चलाई गई, जिसमें स्क्रीनिंग कैंप्स थे, आप लोग देख सकते हैं कि ये 3 जगहों पे स्क्रीनिंग कैंप्स ऑर्गेनाइज करवाए गए, उनकी तस्वीर है। ये स्क्रीनिंग कैंप है जो कि पिछले साल वीफैट आरएमयू ने ऑर्गेनाइज करवाया, जिसमें हमारी इस टाइम जो वॉलंटियर्स मौजूद हैं वेबिनार में, वो लोग भी इसमें मौजूद थे। उसके बाद हेपेटाइटिस डे कैंपेन की गई, उसमें हेपेटाइटिस क्विज था, हेपेटाइटिस स्टोरी थी, आर्ट एंड पोस्टर कॉम्पिटिशन था, और अवेयरनेस वेबिनार्स करवाए गए, जिसमें वर्कशॉप थी हिस्ट्री टेकिंग की, WHO रिफॉर्म्स के बारे में वेबिनार की सीरीज थी, हिस्ट्री टेकिंग वर्कशॉप्स थी, और इन ये जो 16 लोकल काउंसिल्स हैं, इन्होंने हिस्सा लिया, जिसमें बहुत सारी कंट्रीब्यूशन रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी के काउंसिल ने भी की। और टाउन हॉल मीटिंग करवाई गई, और जिसके ये सेशंस थे जो कि मैं आपको जल्दी से दिखा रहा हूँ। डेंगू की अवेयरनेस कैंपेन चलाई गई, मलेरिया और डेंगू रिलीफ कैंपेन चलाई गई, स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर इंटरनेशनल COVID-19 यूथ कॉन्फ्रेंस की करवाई गई थी, जिसके ये कैटेगरीज थी। वेबसाइट लॉन्च की गई और सोशल विजिबिलिटी को प्रमोट किया गया, ताकि हम इंस्टाग्राम, हमारा यूट्यूब चैनल पे काम हुआ। तो ये हमारी ब्रीफ सी वर्किंग थी जो कि 2020 में हुई। तो आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर आसिफ टू ब्रीफली टेल द ऑडियंस अबाउट देयर ऑर्गेनाइजेशन, जिसके वो फाउंडिंग प्रेसिडेंट हैं, जिसका नाम है रवेलियन कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम, RCAP। जी सर। जी, थैंक यू मैम फॉर योर वेरी ब्रीफ प्रेजेंटेशन। माशाल्लाह, यू हैव डन अ लॉट ऑफ वर्क, और
जो रविंद्र कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम है इसको 2016 के अंदर हमने लॉन्च किया था और इट वाज इनिशियली अ फेसबुक कैंपेन देन अ यूट्यूब चैनल और देन आई वाज द पर्सन फॉर लीडिंग द होल टीम. सो अप्स एंड डाउन्स भी आए और देन बट आई केप कंटिन्यू माय दिस टास्क. सो पब्लिक हेल्थ इज अ वेरी टफ डोमेन कि आप उसको जो अब लेके चलते हैं. बट नाउ आई प्राउडली से दैट मैं अकेला ही चला था कारवां मंजिल की तरफ, लोग मिलते गए और कारवां बनता गया. सो यहाँ पे जो रविंद्र कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम में इसके चार डोमेन्स हैं, हेल्थ प्रमोशन, हेल्थ एजुकेशन, रिसर्च एंड इनोवेशन. सो नेक्स्ट कीजिएगा. सो बेसिक जो हमारा स्ट्रक्चर है, मैंने बहुत ब्रीफ प्रेजेंटेशन बनाई है इसके हवाले से, आप उसको देख सकते हैं बिकॉज ऑडियंस बोर ना हो जाए और बहुत सारी चीज़ें आप अभी करें. तो ये हमारा फैकल्टी स्ट्रक्चर है जिसमें अभी कुछ यहाँ पे इनिशियल जो पाइनियर फैकल्टी मेंबर्स हैं वो यहाँ मौजूद हैं और नेक्स्ट जो अभी हमारे पास जो ऑल रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी की जितनी भी फैकल्टी है, दे आर ऑल दी इन दी रावलपिंडी कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम फ्रॉम ऑल द डिपार्टमेंट्स. सो डीन्स भी उसके अंदर इंक्लूडेड है. राइट नाउ माई स्ट्रगल ऑफ 5 years फ्रॉम 2016 टू 2021 is approved and recognized university from the higher bodies of Rawalpindi Medical University. So iska jo basic theme tha wo aage kijiyega slide. So basic theme ye tha ki different jo epidemics, endemics and pandemics aate hain aur different jo crisis outbreaks aate hain, hamare paas Rawalpindi Medical University ke andar कोई ऐसी ऑर्गेनाइज बॉडी नहीं थी जो कि हेल्थ प्रमोशन, एजुकेशन, रिसर्च एंड इनोवेशन को लेके आगे चले. सो फाइनली हमने हेल्थ प्रमोशन एजुकेशन पे काम करना स्टार्ट किया और विद द एम कि हमने जो हेल्थ मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं इंक्लूडिंग मेडिकल स्टूडेंट्स, हॉस्पिटल्स, रेजिडेंट्स हैं, फैकल्टी मेम्बर्स हैं, उन सबको हम इस बोर्ड पर लेके आए और इनिशली जो रेजिडेंट्स हैं और मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनको इस बात पे लेके आना कि पब्लिक हेल्थ का जो रोल है इन देयर डोमेन वो बहुत इम्पॉर्टेंट है. बिकॉज हम क्लिनिकली बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, हम क्लिनिकली पेशेंट्स को बहुत अच्छा ट्रीट करते हैं, बट इन द सेम वे 80% रोल इज प्रिवेंटिव, प्रोटेक्टिव एंड अर्ली डायग्नोसिस एंड प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट. सो 20% जो नेक्स्ट है वो 10% आपका आ जाता है कॉम्प्लिकेशंस को ट्रीट करना एंड 10% इज फॉर द रिहैबिलिटेशन. सो 80% रोल को आपने एड्रेस करना है. सो द ओवरऑल थीम ऑफ रविंद्र कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम वॉज to make the medical students and the health professionals enable for the or unko encourage karna and capacity building karna, training and development karna unki to combat with these all certain hazards. So mainly hum jo sustainable development goals hain isse iske upar kaam kar rahe hain. So main hamara goal hai good health and well-being, SDG 3, 6 and 17. So these are our main goals. Next please. So briefly maine ek slide hai jiske andar aap dekh sakte hain hamari different activities hain. Hamare two main sections hain, ek health and psychological development hai jo hum schools and colleges and universities ke andar program kar rahe hain jiske andar health, diet and hand hygiene hai aur jo second uska domain hai वो है हेल्थ एंड साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट विच इज नॉन एज स्कूल हेल्थ प्रमोशन एंड एजुकेशन इनिशिएटिव. और सेकंड जो है वो हमारा आप देख रहे होंगे नीचे जो कि हेल्थ फॉर ऑल है इनिशिएटिव दैट इंक्लूड्स कम्युनिकेबल एंड नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस. सो मेन जो हमारा फोकस था, मैं दोबारा रिपीट करूँगा इसको, कि वी आर हैविंग अ सोसाइटी, अ प्रोग्राम जो कि अम्ब्रेला हो फॉर ऑल द प्रोग्राम्स. जितने भी रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी लेवल्स के हैं, वो सारे के सारे अंडर वन अम्ब्रेला काम करें. सो रावलपिंडी कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम इज एड्रेसिंग दोज ऑल थिंग्स. तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास गेस्ट फोरम, लेक्चर्स, कैपेसिटी बिल्डिंग सेशंस, शॉर्ट वीडियोज रिकॉर्डिंग करते हैं, वेबिनार्स करते हैं, इंटरेक्टिव सेशंस करते हैं विद द कम्युनिटी. सो हियर इज द ऑल द सेशंस ऑन द
above screen you can visualize. Health awareness days are very important क्योंकि आप इन दिनों को बेटर यूटिलाइज करते हैं और एक सर्टेन एक्टिविटीज एक हाइप क्रिएट करते हैं, रिस्क बिलीफ पे बात करते हैं, रिस्क बिहेवियर पे बात करते हैं, सर्टेन बिलीव्स के ऊपर बात करते हैं, एंड दीज आर फ्यू ऑफ द एक्टिविटीज जो कि हमने कंटिन्यूसली बेसिस के ऊपर फ्रॉम द लास्ट 5 years कर रहे हैं. आई इवन डोंट नो रिमेंबर द नंबर ऑफ द प्रोग्राम्स कि हमने कितने जाके प्रोग्राम्स किए हैं. देयर आर डजंस ऑफ प्रोग्राम्स ऑन रेडियो वी हैव बीन कंडक्टेड और उसको हम थॉरली अभी इनिशिएट किया हुआ है सब प्रोग्राम्स को. नेक्स्ट प्लीज. सो दीज आर फ्यू वीडियोज जो कि डिफरेंट टॉपिक्स पे हैं और द एम ऑफ दीज वीडियोज इज टू एजुकेट पीपल इन अ नेटिव लैंग्वेज. तो हम इसको मज़ीद एलोब्रेट करने जा रहे हैं कि जैसे पटवारी ज़ुबान के अंदर या पहाड़ी ज़ुबान के अंदर और पंजाबी ज़ुबान के अंदर और उर्दू के अंदर जो ऐसे हैं लोग जो अपनी लैंग्वेज को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, उनके साइंस सिम्टम्स उनको समझने में आसानी हो जाती है, तो उन लैंग्वेज के अंदर भी हम अब बहुत सारे जो वीडियोज़ हैं वो फॉर्मुलेट कर रहे हैं. नेक्स्ट कीजिएगा. Okay, there is another chapter of Ravidian Community Awareness Program with the name of MARFOR, the Ravidian Fitness Club. Basic health and fitness ko promote karne ke liye isko kiya gaya because jaan hai to jahan hai. So jaan ko improve karne ke liye apne physical jo body hai usko strengthen karne ke liye we have introduced this chapter. Ke jitne bhi medical students hain unko ek legal ground bhi dene ke liye कि डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती हैं, हाइकिंग है, माउंटेन क्लाइंबिंग है और जो कैंपिंग है उसके अंदर हमने डिफरेंट एक्टिविटीज़ को जनरेट किया और इसके पैटर्न डॉक्टर जियाउद्दीन है, एवरीवन नोज हिम. नेक्स्ट प्लीज. ये उनकी कुछ एक्सपीडिशंस हैं जो के हैं. ओके नेक्स्ट प्लीज. So this is the summary of the Ravidian Community Awareness Program. आप अपना कीमती वक्त निकाल के अपने हमारे YouTube चैनल Ravidian Community Awareness Program से है उसके लिंक करके आप वहाँ पे डिफरेंट हमारे जो अवेयरनेस वीडियोज़ हैं, डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, उनको व्यू कर सकते हैं. सेकेंड ऑन द बॉटम पे हमारे पास जो Facebook चैनल है वहाँ पे आप हमारी जो अपडेट्स एक्टिविटीज़ हैं उनको देख सकते हैं. थर्ड वन इस जो टॉप राइट पे है हमारी वेबसाइट है www. जहाँ पे मैंने rmu-rcap.vb.com बिल्कुल बॉटम पे लेफ्ट राइट बॉटम पे हमारी वेबसाइट. वी हैव द ट्विटर हैंडल एज वेल, वी हैव यूट्यूब, वी हैव फेसबुक. सो डिफरेंट एक्टिविटीज़ मैंने नहीं शेयर की टू मेक इट सिंपल. मैंने इसको बहुत कट शॉर्ट किया प्रेजेंटेशन को ताकि जो ऑडियंस है, जो व्यूअर्स हैं, वो हमारी जितने भी एक्टिविटीज़ हैं वो हमारे चैनल पे जा के हमारी पेज पे जाके उसको व्यू कर सकते हैं. सो आवर मोटो इज अ वर्ल्ड कैन मेक द वर्ल्ड अ सेफर प्लेस टू लिव. सो बेसिकली हम प्रिवेंटिंग डिजीजेस, प्रमोटिंग हेल्थ एंड प्रोलॉन्गिंग लाइफ. सो मेनली हमारा जो मकसद है जिंदगी का वो हर इंसान का और स्पेशली मुसलमान का ये होना चाहिए, ये इंसान का होना चाहिए कि जिसने किसी एक इंसान की जिंदगी को बचाया गोया उसने तमाम इंसानों को की जिंदगी को बचा लिया. और बिल्कुल जी, कतरा कतरा बन के जो है वो दरिया बनता है और हम सब की एक काविश है, पोस्टर्स, वीडियोस, ऑनलाइन पोस्ट, कैंप्स, हम के जिस भी कैपेसिटी में जो भी वॉलंटियर अपनी अपना टाइम दे रहा है, अपने वक्त दे रहा है, टाइम दे रहा है, एनर्जी दे रहा है, वो सब मिलके इंशाल्लाह एक ना एक दिन हम इस इंतहाई बुरी बीमारी से निजात पाने में कामयाब हो जाएंगे जो कि इस वक्त मिलियंस ऑफ पीपल को अफेक्ट कर रही है. तो सर इम्प्रेसिव वर्क, बेशक आप हमारे लिए रोल मॉडल हैं, आप पब्लिक हेल्थ की फील्ड में जो भी काम कर रहे हैं, एंड वी आर रियली एक्साइटेड दिस ईयर. VFAT की टीम भी हमारे साथ मौजूद है, मैं उनको भी बताना चाहता हूँ कि हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं. हमारी टीम जो है वो खुश है कि हम एक आपके साथ हम काम करने का मौका मिल रहा है. और मैं अपने ऑडियंस को ये भी बताना चाहूँगा कि सर आसिफ के साथ काम करके बहुत मज़ा आता है बिकॉज ही इज़ अ वेरी फ्रेंडली एंड जॉली पर्सनैलिटी. और सो दैट्स ऑल आई हैव टू से. थैंक यू सो मच. इट्स ऑनर फॉर मी एज वेल. आई एम रियली ब्लेस्ड
और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मेरे से बहुत बेहतर काम कर रहे हैं, वी फायर इज माशाल्लाह डूइंग। सर मैं अपनी टीम को भी टीम को भी मेंशन करना चाहूंगा, इस टाइम मौजूद है हमारे साथ वेबिनार में शीना शमून, जिन्होंने बड़े अच्छे सवाल पूछे, उनका हम शुक्रिया अदा करते हैं। ये हमारी वाइस प्रेसिडेंट है सर फाइनल ईयर से, फिर मोहम्मद अफान है, आप इनको जानते ही होंगे, ये भी फाइनल ईयर से हैं, वाइस प्रेसिडेंट है। फिर हमारे पास महीन है, आमना अशरफ है, डायरेक्टर है ये टीबी की, महीन साजिद है, रबिया तुफैल है, अरसा रहमान है, तो और इसके अलावा भी बहुत सारे लोग थे जो भी जिनकी मैं वीडियोस नहीं देख पा रहा, तो अब्दुल्ला हुमायूं भी मौजूद हैं जी। ये लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अपना बहुत एफर्ट डालते हैं वीफैट के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। So inshallah we are looking forward to it. More goals, mother and child health program hai uske inshallah hum aage ja rahe hain, and there are more and more things in the Rabindra Community Awareness program jo SDG se hai uske hawale se, so inshallah we are looking forward to it. So sabka mashkoor hai hum, aap sabka bahut shukriya, all the collaborative jo members hain जो जिन्होंने वेबिनार को अटेंड किया, और मजीद हम ये उम्मीद के साथ कि आप सेकेंड एंड थर्ड सीरीज को भी आप अटेंड करेंगे और अपने कोलीग्स को भी दावत देंगे कि हमारे साथ वो अटेंड करें। 17 तारीख को 6 बजे वेबिनार इंशाल्लाह होगा हफ्ते को, ठीक है सर, हम अपने वेबिनार जो है उसको क्लोज करते हैं इंशाल्लाह। थैंक यू ऑल, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और फेस मास्क पहना मत भूलिएगा, बिकॉज कोविड अभी गया नहीं है और इससे डरना नहीं है, हमने इससे बचना है और उसके खिलाफ एहतियाती तदाबीर करनी है। अपने फैमिली को भी बताएं और अपने प्यारों को भी, सबको सेहतमंद रखें। थैंक यू सो मच, ओके जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, थैंक यू। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़, ओके हबीब, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़, ठीक है सर, अल्लाह हाफिज़ सर, आई एम साइनिंग आउट, आवर एंड आउट, अस्सलाम वालेकुम। अपनी तरह ये एक्सपीरियंस है कोई, एक मिनट, अल्लाह हाफिज़।